I am Dr. Vipin Tyagi, along with my teammates, Dr. Deepika Chhabra, Mr. Amit Saxena. On behalf of Jagsonpal Pharmaceuticals Limited, we bring warm greetings to all. To make the journey of pregnancy comfortable, Jagsonpal brings to you cramp off tablets for relief from pregnancy-induced leg cramps, sugar-free Lycorate sachet in orange flavor to prevent pregnancy complications, and NariCal tablets of calcium citrate malate, vitamin D3, and folic acid. Equilibrium is the day-to-day anxiolytic tablet to manage stress and anxiety. In association with Indian Academy of Cosmetic Dermatology and Gynecology, IACDG, Dr. Ragini Agarwal presents Nurturing Birth, Journey to Motherhood from Conception to Delivery and Beyond. The second episode of this series is to understand fitness journey of the baby bump. We have with us the program director and speaker, Dr. Ragini Agarwal, founder president of IACDG, founder president Harop Gain, program coordinator and discussant, Dr. Chandan Kachru, consultant obs and gyne adolescent health, and chairperson Udaan project of Haryana Association of Obs and Gyne. Speakers, Dr. Shefali Gambhir Sachdeva, physiotherapist, founder and director Healing Path Gurgaon, with over 8 years of experience, and Dr. Munia Bhattacharya, founder and director, Dear Mind Wellness Clinic, and senior consultant, clinical psychologist at Gurgaon. A warm welcome to the faculty and to all the attendees. Please post your queries by text in the Q&A box to be answered at the end. Please note, this webinar is streaming on Facebook Live. The recording will remain on Jagsonpal's YouTube channel for reference and promotion. I will now request Dr. Ragini Agarwal to kindly initiate the session with her talk on fitness in pregnancy beyond clinical care. Very good afternoon to all of you who has joined today's discussion. And thank you, Vipin, for your kind introduction and Jagsonpal for giving this platform to us, where we are discussing the delivery, pregnancy, conception. So we all know it is very important from the conception to take care of a growing baby till delivery, as whatever the baby was formed inside, it is going to be with her or him throughout the life. We not only shape a small round embryo to a human being, we also formed whole human being. The neurodevelopmental behavior, cognitive behavior, in future, whether that person is going to have any psychiatric disorder, jittery or confident. मतलब उसकी जन्म पत्री हम उसी दिन लिख देते हैं. ये particular program basically mind में patients के लिए बनाया गया है as a public forum to give the message to the mothers or mother to be to understand the pregnancy step by step. तो कोशिश हम यहाँ पर ये करेंगे कि हम इंग्लिश में कम बोलें, हालांकि हमारे साथ बहुत सारे डॉक्टर्स जुड़े होंगे जिनको कि थोड़ा सा ये कई बार हिंदी में सुनना उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन ये इसको आप काउंसलिंग की तरह समझिए कि जब आप अपने पेशेंट को काउंसलिंग कर रहे हैं तो आपने उनको ऐसे ही बात करनी है. और इस प्रोग्राम के जो दोनों बाकी स्पीकर्स हैं या हमारी डिस्कशेंट हैं, हमारा प्रोग्राम अलग नहीं है. ये सारा का सारा प्रोग्राम का एक ही टाइटल है, फिटनेस इन प्रेगनेंसी बियॉन्ड क्लिनिकल केयर. मेरा काम है ये बताना कि हम क्यों करना चाहते हैं ऐसा, और हमारे साथ डॉक्टर शेफाली और डॉक्टर मुनिया बताएंगी कि अगर ये प्रॉब्लम है तो हम उन्हें सॉल्व कैसे करेंगे, और उसके बाद जो भी क्वेश्चन आंसर्स हैं या कुछ पॉइंट्स रह जाते हैं उनको डॉक्टर चंदन उसको सम अप करके डिस्कशन में लेंगी. तो ये हमारा सेकेंड एपिसोड है नर्चरिंग बर्थ का, जिसमें पहले में हमने थोड़ा सा टच किया था कि प्रेगनेंसी में शुरुआत कैसे होती है और बेसिक क्लिनिकल केयर क्या होती है. विद गॉड्स ब्लेसिंग वी विल मूविंग फॉरवर्ड, एंड विद दिस सेकेंड एपिसोड हम ये बात करना चाहते हैं कि जब हम किसी भी पेशेंट का क्लिनिकल केयर करते हैं तो हमें हमेशा ये सोचना चाहिए प्रेगनेंसी कोई बीमारी तो नहीं है, ये एक नॉर्मल फिनोमेना है, और इस नॉर्मल फिनोमेना को हम आगे कैसे ले जाना है. वी ऑल नो दैट
having a child will bring you both joy and stress. अब इस स्ट्रेस को आप कैसे लेते हैं, ये आपको पूरा का पूरा आपका 9 month चार्ट आउट कर देता है. अगर हर स्टेप पे आप जिटरी रहते हैं, हर स्टेप पे डॉग whether my baby is okay or not, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में रहता है, तो सच में उस बच्चे के लिए एक आप बहुत ही गलत सा एटमॉस्फेयर पैदा कर रहे हैं, जिसमें वो हमेशा ही शंका में ही रह जाएगा कि उसका अगला स्टेप सही होना है या नहीं होना है. बहुत सारी साइंटिफिक लिटरेचर में अब ये आ चुका है कि माँ जो सोचती है, माँ जो खाती है, माँ जो करती है, वो सब कुछ बच्चे में जाता है और बच्चे के पूरा का पूरा एपिजेनेटिक्स उसी से चेंज हो जाता है. नाउ द क्वेश्चन ये होता है, प्रेगनेंसी अपने आप में एक बड़ा ही रोलर कोस्टर राइड है. जैसे ही एक औरत प्रेग्नेंट होती है, उसके शरीर में बहुत सारे चेंजेस होने जाते हैं और उन चेंजेस से कई बार उसको गुजरना जो पड़ता है तो उसके लिए बड़ी मुश्किल भी होती है. खास करके वजन बढ़ता जाता है, बदन सो कॉल्ड बैडोल होता जाता है और वो उसके लिए भी परेशान होना शुरू जाती है कि मेरे इस वजन का क्या होगा, मैं अच्छी लग रही हूँ कोई नहीं लग रही हूँ. और उसके साथ साथ इस फिजिकल चेंजेस में जो उसके मस्कुलोस्केलेटल चेंजेस होते हैं, उसके कारण बदन में दर्द रहना, बदन में सूजन आना, उठने बैठने में तकलीफ होना, सांस का फूलना, तो ये सारे की सारी चीजें होने लगती हैं. उस समय ये सोचना कि ये जो चीजें हैं, जो नेचुरल नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फिजिकल चेंजेस हैं, वो क्या मुझे कोई बीमारी तो नहीं हो रही है, तो इस चीज को सोचते हुए ये सीरियल को हम लोग शुरू कर रहे हैं कि जिससे कि आप एक ये समझ सकें कि एक बेसिक चीजों में बहुत सारी चीजें जिनको आप बीमारी समझ रहे हैं प्रेगनेंसी में, वो बीमारी ना होकर के एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फिनोमेना है. और आप अपनी निगेटिव फीलिंग को हटा करके बहुत खुशी के साथ इस बच्चे को वेलकम करिए और हर चेंज को एक मजेदार सी चीज मान करके, क्योंकि ये एक्सपीरियंस आपको बार बार नहीं मिलना है, आपके पैरों में बार बार सूजन नहीं आनी है और आजकल तो करते भी बच्चा एक ही है, तो इसको हमें एक पॉजिटिव ढंग से इस चेंजेस को देखना है. तो जब हम एंटीनेटल केयर की बात करते हैं, कुछ साल पहले तक एंटीनेटल केयर एक बड़ी स्टिफ सी चीज होती थी कि मतलब डॉक्टर के पास आप जाते हो, जिसको हम आज एंटीनेटल केयर प्रोवाइडर कहते हैं, आप गायनेकोलॉजिस्ट कह सकते हो, आप ऑब्स्टेट्रिशियन कह सकते हो, वो एक सिंपल सा विजिट होता था. आप गए, उसने आपको देखा, कुछ दवाइयां लिख दी, ब्लड प्रेशर लिया और कहा कि अब जाइए. लेकिन ऐसा नहीं है. अब क्या है, उसको एक बहुत ही होलिस्टिक अप्रोच की तरह से देखा जाता है. उस विजिट में बहुत सारी जो आपकी अपनी शंकाएं हैं उनको भी दूर किया जाता है. इट इज नथिंग, इट इज अ केयर फॉर यू, इट इज अ सपोर्ट थ्रू आउट द प्रेगनेंसी. पूरे 9 महीने का एक सपोर्ट है, जिसमें आज के समय में जब आपकी ज्वाइंट फैमिलीज नहीं है, आपके इन लॉज या आपकी अपनी मदर वो खुद बिजी हैं, उस समय में आपको ये सपोर्ट की आवश्यकता होती है. जैसे हमारे में से बहुत सारे लोग हैं, मैंने अपनी एक कोऑर्डिनेटर रख ली है, नेचुरली पूरे समय मैं तो नहीं बात कर सकती हूँ, तो उस कोऑर्डिनेटर का काम यही है कि वो आपकी छोटी छोटी तकलीफों को सॉल्व करता रहे और जो चीज़ उसको नहीं समझ में आए, जो मैंने डायरी में लिख के दिया है, वो मुझसे पूछे. तो ये मैं ही नहीं, बहुत सारे डॉक्टर्स कर रहे हैं, यहाँ तक कि अब तो मेडिकल कॉलेजेस में और उसमें सरकार ने भी काउंसलर की सुविधा दे दी है. तो इसमें आप क्या करते हैं, जब आप हमारे आप पास आते हो तो हम मैटरनल फीटल असेसमेंट का मतलब है कि आपको असेस करते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी एक नॉर्मल प्रेगनेंसी है, लो रिस्क प्रेगनेंसी और हाई रिस्क प्रेगनेंसी है, और हमारे और आपके बीच का जो कम्युनिकेशन है वो कितना अच्छा है, तभी आप हम पर हमसे अपनी चीजें शेयर कर सकोगे और हम भी आपसे बातें जान सकेंगे, जो कि आगे जा करके हमें हेल्थी प्रेगनेंसी देने में हेल्प कर सकता है और एक पॉजिटिव आउटकम्स की तरफ बढ़ाता है. तो आज क्लिनिकल केयर के 4 पिलर्स और हैं, जिनमें से एक चीज है फिजिकल फिटनेस, मेंटल हेल्थ एंड बैलेंस डाइट. इनके तीनों के तिपाहे पे ही जो बेस है क्लिनिकल केयर का वो रखा हुआ है. तो अगर एक टिपाए का एक पहिया भी टूट जाता है, एक पैर भी टूट जाता है, तो वो लड़खड़ाने लगता है. तो उसी ढंग से क्लिनिकल केयर, अगर हम सिर्फ आपको एक फॉलिक एसिड आयरन कैल्शियम लिख देते हैं, बीपी वेट ले लेते हैं, या आपको डायबिटीज डायग्नोज कर लेते हैं, PIS डायग्नोज कर लेते हैं, उससे काम नहीं चलता है. वी नीड टू एजुकेट यू फॉर फिजिकल फिटनेस, वी हैव टू एजुकेट यू फॉर द मेंटल हेल्थ, अ पॉजिटिविटी,
और अगर आपको सच में कोई प्रॉब्लम है, कोई इमोशनल ब्लॉक है, तो उसको भी सॉल्व करना, और साथ में एक बैलेंस डाइट का। अब वो सारा काम एक अकेली गायनोकोलॉजिस्ट नहीं कर सकती है, क्यों नहीं कर सकती है, तो उसको सबको देखना है, उसकी क्लिनिकल केयर को देखना है, और उसके साथ साथ यही नहीं, बहुत समय में जो इसकी डिटेलिंग है उसके लिए आपको एक ट्रेंड साइकोलॉजिस्ट या ट्रेंड फिजियोथेरेपिस्ट जिसने कई साल इसमें लगाए हैं वो उसकी जरूरत होती है। दे आर द डॉक्टर ऑफ द फिजिकल फिटनेस एंड द मेंटल फिटनेस। इसकी जो चेंजेस हैं वो पूरी बॉडी को, आप माँ बनती हैं तो आपके साथ एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, और बच्चे का जो डेवलपमेंट है उसके लिए माँ के शरीर के जो चेंजेस हैं वो बहुत जरूरी हैं। चाहे उसकी दिल की धड़कन एकदम से बढ़ जाती है, ब्लड तेजी से पंप होने लगता है, उसकी किडनी में से यूरिन ज्यादा निकलता है, और ये सारे के सारे हार्मोनल चेंजेस जो उसकी बॉडी में होते हैं उसके कारण उसका मूड स्विंग हो सकता है, उसको गुस्सा आ सकता है, चिड़चिड़ी हो सकती है, तो बहुत सारी चीजें उसकी बॉडी में होती हैं। तो ये सारी की सारी जो फिजियोलॉजिकल चेंजेस हैं ये उसके मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम पे, एंडोक्राइन सिस्टम पे, रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम पे, सब पे इफेक्ट डालती है। तो हम आज सिर्फ दो सिस्टम लेके चल रहे हैं, मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम में क्या चेंजेस होंगे और उसको हम कैसे फिट करेंगे, और वैसे ही मेंटल हेल्थ को जानना क्यों जरूरी है, हमें अपने अंदर निगेटिविटी क्यों नहीं रखनी है, या मेंटल प्रॉब्लम अगर कोई भी आ रही है तो उसको हमें क्यों कार्यप्रयास करना है, उसके रहने से बच्चे में क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं, उसको समझने के बाद हम उसके प्रॉब्लम को भी सॉल्व करेंगे। तो जब भी हम अगर पॉजिटिव चेंजेस की बातें करते हैं तो हम क्या बात करते हैं, आपका स्पाइन है और आपकी पेल्विस है। पेल्विस का मतलब जो आपकी हिप बोन होती है वो दो बोन्स होती है और पीछे वो एक सैक्रम से जुड़ी होती है और आगे वो ऐसे करके एक आपस में जुड़ी होती है। तो जो ये छेद होता है इसमें से ही बच्चा पास होकर के नीचे जाता है। अब अगर इस पेल्विस को टाइट का टाइट रहेगा तो बच्चा नहीं निकल सकता है, इसलिए इसमें चेंजेस आते हैं, इसके एंगल चेंज होते हैं, इसकी आपस की जो जुड़ान होती है वो ढीली पड़ जाती है, कि बच्चे के प्रेशर से 2-3 मिलीमीटर और चौड़ा होगा तो बच्चा उस छेद में से निकल जाएगा, अदरवाइज बच्चे की डिलीवरी मुश्किल हो जाती है। लेकिन उन चेंजेस के कारण माँ को तकलीफ हो सकती है, उसके चलने फिरने के ढंग में चेंज आ सकता है, उसकी चाल बदल सकती है, उसके कमर में दर्द रह सकता है। तो जैसे जैसे प्रेगनेंसी प्रोग्रेस होती है उस बच्चे को एकोमोडेट करने के लिए आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम में भी फर्क पड़ता है, चेस्ट ऊपर जाता है और जगह बनती है, वेट गेन होने लगता है। तो इन सब के साथ साथ क्या होता है, जो आपकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है वो पैरों के पास ना जाकर के थोड़ा आगे पीछे बढ़ जाती है, इसीलिए आमतौर पर कई बार देखा गया प्रेग्नेंट पेशेंट ऐसे ऐसे करके चलती है और कई बार वो पीछे की तरफ झुकी हुई भी रहती है। अब आपकी जो स्पाइन होती है उसका एक नेचुरल कर्व होता है, वो नेचुरल कर्व भी डिस्टॉर्ट हो जाता है और आपकी जो लंबर लॉर्डोसिस है यानी कि जो आपका ऐसे वाला कर्व है वो कम होकर के बच्चे को एकोमोडेट करने के लिए आपकी स्पाइन सीधी होनी शुरू हो जाती है। फिर और क्या होता है कि आपकी जो ऊपर गले की स्पाइन है और थोरैक्स की स्पाइन है ये भी, इसको भी अब एक्स्ट्रा वेट लेना है, ब्रेस्ट इनलार्ज हो जाते हैं टू मेक इट फॉर द लैक्टेशन, उसमें फैट जमा होने लगता है, तो उसके कारण क्या आपके शोल्डर भी अपनी जगह पर नहीं रहते हैं, आपकी स्पाइन चेंज हो जाती है, आपकी पेल्विस की टिल्टिंग चेंज हो जाती है और सर्वाइकल लॉर्डोसिस भी जो है बढ़ जाती है। अब क्या होगा, ये सब आपकी बॉडी पे की स्ट्रेन करेगा, तो आप हर समय कहते हो यहाँ दुख रहा है, वहां दिख रहा है, चलने में दुख रहा है, घुटने में दुख रहा है, तो उसका इलाज कोई दवाइयां नहीं होती है, आपको उसके लिए एक्सरसाइज करनी जरूरी होती है, अपनी कोर मसल को बनाना जरूरी होता है, वो उतना ही जरूरी है जितना आपको कैल्शियम आयरन खाना जरूरी है, क्योंकि अगर आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे आपके बदन जो है आपका मसल स्ट्रेंथनिंग नहीं रहेगी तो आपको वो वेट उठाना मुश्किल होगा, डिलीवरी के समय में उसके लिए पुश करना मुश्किल होगा, चलते फिरते उठते बैठते उस दर्द के साथ आपको जीना पड़ेगा। अब ये जो चेंजेस हैं डिलीवरी के बाद भी लगते हैं, अब 9 महीने का चेंज एक दिन में तो खत्म नहीं हो जाएगा, कितने बार उनसे पेशेंट ये पूछते हैं कि डॉक्टर साहब अब तो डिलीवरी हो गई, मेरे पैर में क्यों सूजन है, अभी भी मुझे तकलीफ होती है। तो वो जो 40 दिन बने थे शुरू से, सदियों से हम सुनते आ रहे हैं कि 40 दिन होते हैं जिसमें औरत का शरीर नॉर्मल होता है, तो ऑलमोस्ट 6-8 वीक्स का टाइम होता है जिसमें हमारा शरीर नॉर्मल की तरफ लौटता है। तो
जो हमारा प्लासेंटा होता है, व्हाट इज प्लासेंटा? प्लासेंटा इज अ अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर जो बेबी को मदर से जोड़ता है. एक पतली कॉर्ड होती है, एवरीबडी अंडरस्टैंड दैट कॉर्ड. दैट कॉर्ड इज अटैच्ड टू अ अम्ब्रेला दैट इज कॉल्ड प्लासेंटा, और वो प्लासेंटा यूट्रस के ऊपर चिपका होता है. तो मदर के अंदर का ब्लड उस प्लासेंटा में आता है और बच्चे में जाता है, और बच्चे से जो भी एक्सक्रीशन होता है प्लासेंटा से होते हुए मदर में जाता है. लेकिन ये प्लासेंटा अपने आप में ह्यूजेस्ट एंडोक्राइन ऑर्गन है. इसका काम बहुत कुछ है जो हम नहीं समझ पाते हैं. अगर हम सिंपल टर्म में बोलें, हमारे बॉडी में कई सारे टेम्पररी नए हार्मोन्स पैदा करता है, और वो सारे हार्मोन्स हमारी बॉडी में चेंजेस लाते हैं. उसके कारण कोलेजन क्या होता है? कोलेजन हमारी बॉडी के मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है. जो हमारी लिगामेंट्स होते हैं उनको टाइट रखना, उसके अंदर स्ट्रेंथ रखना कोलेजन का काम है. तो जो रिलैक्सिन, ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, ये हार्मोन्स जो होते हैं कोलेजन के मेटाबॉलिज्म को चेंज कर देते हैं, मॉडिफाई कर देते हैं, जिससे कि कोलेजन जो है थोड़ा स्ट्रेचेबल मोर हो जाता है, लैक्सिटी बढ़ जाती है. और अगर हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे, इसको सफल नहीं रखेंगे, तो ये टूट भी सकते हैं. तो इस ढंग से जो होता है, ये सारा का सारा जो आपके अंदर चेंज हो रहा है, इसको भी हम अगर एक्सरसाइज करते हैं, अपनी फिजिकल फिटनेस को रखते हैं, तो ये इनको हेल्प करता है ठीक करने में. सो दीज लिगामेंटस टिश्यू आर प्रीडिस्पोज्ड टू लैक्सिटी विद रिजल्टेंट रिड्यूस्ड पैसिव जॉइंट स्टेबिलिटी. मीन्स जो आपकी जॉइंट्स हैं वो उनको स्टेबल रखने में इनका काम होता है. और यही नहीं, जब लिगामेंट स्ट्रेस होंगे तभी तो आपकी बॉडी में जगह बनेगी, तो ये भी इनका काम होता है. नाउ जॉइंट्स जो होते हैं, बाम आपके आते हैं पेल्विस के ऊपर, जो दो पेल्विक बोन्स हैं पीछे, वो सैक्रम से एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है ऐसे करके, उससे जुड़ी होती है, और आगे वो ऐसे प्यूबिक सिम्फाइसिस से जुड़ी होती है. अब ये जो प्यूबिक सिम्फाइसिस से आगे जुड़ी होती है इसको हम सिम्फाइसिस प्यूबिस कहते हैं, और पीछे की तरफ वो सैक्रोइलियल जॉइंट्स होते हैं, जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं इस डायग्राम में. तो ये जो है, अगर इसका लिगामेंट्स लूज नहीं होंगे, ये डाई अपनी जगह पे थोड़ा सा नहीं खींचेगी, तो इसमें से डिलीवरी होना मुश्किल हो जाएगा. तो ये लैक्सिटी भी आपकी सिक्स मंथ पोस्टमार्टम तक चलती है, लेकिन सिक्स वीक्स तक तो रहती रहती है. तो जब अभी हम कहते हैं कि डिलीवरी के बाद धीरे धीरे आपका बदन ठीक होता है, और इसीलिए मैं तो खास करके पेशेंट को कहती हूँ, अगर आपको जिम वगैरह जाना है, ज्यादा एक्सरसाइज करनी है, उसके लिए आप रिफ्रेन रहिए सिक्स मंथ्स तक, जब तक कि आपकी बॉडी पूर्णतया से पहली तरह से ना लौट सके, क्योंकि आप कुछ ना कुछ खींच लेंगे. शुरू के समय में वॉक करना, लाइट एक्सरसाइज करना, ये ज्यादा अच्छा होता है पोस्ट डिलीवरी. एकदम से सीधे जिम जाना और बहुत ज्यादा एक्सरसाइज करना अच्छा नहीं होता, जब तक आपकी बॉडी पूर्णतया अपने प्रॉपर उसमें ना लौटे. डॉक्टर शेफाली इसको आपको बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से समझाएंगी. और दिस बायो मैकेनिकल चेंजेस ऑफ द स्पाइनल एंड द पेल्विक जॉइंट्स मे इन्वॉल्व एन इंक्रीज इन द सैक्रल प्रोमिनेंट्री, इंक्रीज इन द लंबोसैक्रल एंगल, अ फॉरवर्ड रोटेटरी मूवमेंट ऑफ द बोन्स and rotation of the symphysis pubis. तो इस ये शब्दों का मतलब ये कि जो आपकी bones का पूरा orientation था आपकी pelvic bone का, वो change हो जाता है. कितनी बार ऐसा होता है जब आप उठते हो, बैठते हो, करवट लेते हो, उसमें आपको ज्यादा तकलीफ होती है, और एक बार उठ के बैठ जाते हो, चलने लगते हो, तो वो दर्द खत्म हो जाता है. जो आपके दो pubic symphysis के आगे का gap है वो भी 3 millimeter आगे, उससे क्या है कि एक हेड जो इसके अंदर से नेगोशिएट कर रहा है, अगर ये चीज थोड़ी सी बढ़ जाती है तो उस हेड का नेगोशिएशन ज्यादा आसान हो जाता है. ये 10 वीक से चेंजेस आने शुरू होते हैं, बट यूजुअली जो होता है कि मोस्टली 5th मंथ ऑनवर्ड ये चेंजेस इतने हो जाते हैं कि 6-7 महीने से आपको थोड़ी बहुत दर्द की तकलीफ चलते फिरते होनी शुरू हो जाती है, और 4-12 वीक्स में ये नॉर्मल आ जाते हैं. तो अब इसमें क्या है कि जितने भी आपके मसल्स हैं, चाहे वो हिप एबडक्टर्स हैं, एक्सटेंशर्स हैं, एंकल प्लांटर फिक्सर्स हैं, ये सारी चीजें जो आपकी चलने में आपको हेल्प करते हैं, ये भी इनके ऊपर भी लोड बढ़ता है आपके वेट का. तो ये क्या है कि
आपको कैसे खड़ा होना है, कैसे ऑफिस में बैठना है, कैसे काम करना है, ये सारी चीजें आपके मस्कुलोस्केलेटल फिटनेस का पार्ट होता है। इसीलिए बहुत जरूरी होता है कि हम प्रेगनेंसी में इसके ऊपर ध्यान रखते हुए ये भी चीजें अपने पेशेंट्स को बताएं कि आपको कैसे अपनी बॉडी को, खास करके अगर आप वर्किंग है, आजकल वर्क फ्रॉम होम के समय में 8-8 घंटे 10-10 घंटे आपको कंप्यूटर के आगे बैठे रहना है, तो आप कैसे एक्सरसाइज अपनी चेयर पे बैठे बैठे ही कर सकते हैं अपने काम के साथ साथ, या आपका पोस्चर क्या होना चाहिए। यूट्रस जब बढ़ता है तो आपके सारे रिब्स ऊपर जाते हैं, तो कई बार आपको जो है रिब्स के अंदर पेन होता है और कंप्लेन होती है कि मेरे रिब्स में दर्द है। तो ये मैं आपको बार बार बताना चाहूंगी कि ये जो पेन्स होते हैं इनको कोई भी पेन किलर ठीक नहीं कर पाता है। बहुत बार जो होता है ये पेन ऑटोमेटिक डिलीवरी के बाद ठीक हो जाते हैं। बहुत सारी आपकी न्यूरोमस्कुलर चेंजेस भी होते हैं क्योंकि मसल में जो नर्व्स जा रही हैं उनके ऊपर भी फर्क पड़ता है। अब आपका एब्डोमेन जो होता है नीचे, जो आपकी मसल्स है, मेन मसल जो कोर मसल्स होती हैं, ये बीच में ऐसे जुड़ी होती हैं। ये लाइन जो आपके पेट में नाभि से लेकर नीचे तक जा रही है, काली सी लाइन जो कि प्रेगनेंसी में और डार्क हो गई होगी, एकदम काली काली लगने लग गई होगी, इसको हम लीनिया एल्बा कहते हैं। ये लीनिया एल्बा पे आपकी मसल्स आके जुड़ रही हैं और जब बच्चे का प्रेशर पड़ता है और ये ऐसे बाहर की तरफ जाती है तो ये ऐसे खुल सी जाती है। अब ये जो खुली हुई मसल्स ऐसे पड़ी हुई हैं, अगर हम पोस्ट डिलीवरी ऑपरेशन नहीं करा, एक्सरसाइज प्रॉपरली नहीं करवाएंगे या गलत एक्सरसाइज करेंगे तो ये और चौड़ी हो जाती है और चौड़े होने पे और दिक्कत आ जाती है। मैम 3-4 मिनट्स लेफ्ट नाउ। ओके, सो ये सारी जो चीजें हैं इनको हमें समझना पड़ेगा। एक्सरसाइज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है और इसमें लो इम्पैक्ट एक्सरसाइज, वॉकिंग, योगा, स्विमिंग, वाटर एरोबिक्स करने पड़ते हैं। इवन 50 मिनट्स एक्सरसाइज इनफ होती है। इसके लिए डिटेल में आपको डॉक्टर शिफाली बताएंगी, पर कुछ चीजें ऐसी हैं कि आपको बहुत ज्यादा एक्सटर्नल एक्सरसाइज नहीं करनी है और सबसे बड़ी बात है बिल्कुल अपने आप से एक्सरसाइज मत करें, किसी के सुपरविजन में एक्सरसाइज करें। अब मैं अगले 3 मिनट पे मेंटल हेल्थ के बारे में बात करूंगी। इसमें दो चीजें होती हैं, एक तो बहुत सारी वुमेन सच में मेंटल हेल्थ फील करती हैं प्रेगनेंसी में, वनरेबल होती हैं, एंग्शियस होती हैं और डिप्रेशन उनको होने लगता है। उसमें कहीं कहीं तो हार्मोन्स का हाल होता है और कहीं कहीं आपके अपने दबे हुए मेंटल प्रॉब्लम्स का हाल होता है और कई बार आपके सर्कमस्टांसेस का हाल होता है। कई बार अपनी एवरीडे लाइफ से ही आप बहुत ज्यादा परेशान होती हैं तो भी ये मेंटल इलनेसेस आ जाती है। तो इसको क्यों हम एड्रेस कर रहे हैं, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एक तो पोस्टनेटल डिप्रेशन ब्लूज हर कोई जानता है और एक हम एंटीनेटल डिप्रेशन की बात कर रहे हैं, तो हमें दोनों को देखना है क्योंकि जो पोस्टनेटल डिप्रेशन है उसमें कई बार जो होता है वो एंटीनेटल डिप्रेशन को हम भूल जाते हैं और वही पोस्टनेटल डिप्रेशन में बढ़ जाता है। स्ट्रेस एक साइलेंट डिजीज है और प्रेग्नेंट वुमेन को हमें इस बात को समझाना है कि जब भी उनके अंदर स्ट्रेस हो, जो उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो बच्चे की लाइफ में डिफरेंस कर देते हैं। इस चीज को अगर वो समझेंगी तो स्ट्रेस कम लेंगी। हु यू आर एंड व्हाट यू आर लाइक व्हेन यू आर प्रेग्नेंट विल अफेक्ट हु दैट बेबी इज, इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसको चाहे आप निकाल करके अपने सामने चिपका लीजिए, जब भी आपका मूड खराब हो तो आप ये सोचिए अगर आप मूड खराब कर रहे हो आपके बच्चे के ऊपर इसका अफेक्ट पड़ेगा। तो एंजाइटी लेवल, स्ट्रेस, पर्सनैलिटी सब कुछ बच्चे के टेम्परामेंट को अफेक्ट करती है। आप ये समझो जो स्ट्रेस के कारण हार्मोन्स केमिकल्स निकल रहे हैं, बच्चा उसमें नहाता रहता है और ये जो स्ट्रेस है ये बच्चे के अंदर एडल्ट लाइफ की बहुत सारी डिजीज का जन्म देती है, यहाँ तक कि न्यूरोसाइकेट्रिक डिसऑर्डर लाइक डिप्रेशन, ऑटिज्म, एडीएसडी, स्किज़ोफ्रेनिया, इन सब की एटियोलॉजी में मैटरनल डिप्रेशन का हाथ माना जाता है। जो अर्ली इंट्रायूटराइन लाइफ होती है, पोस्टनेटल लाइफ होती है, उसमें जब बच्चा डेवलप हो रहा होता है तो फिजियोलॉजिकल चेंजेस के साथ साथ अगर थोड़े से भी ये मेंटल चेंजेस आ जाते हैं तो बच्चे के ऊपर एक फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। ये जो प्रीनेटल स्ट्रेस होता है पूरे के पूरे आपके ब्रेन की एक्सिस के ऊपर, आपके रिदम के ऊपर, आपके ब्रेन की हिप्पोकैम्पल प्लास्टिसिटी के ऊपर भी चेंज करता है और यही डिस्कशन हम आजकल कोविड में कर रहे हैं, जो पोस्ट कोविड पीटीएसडी हो रही है उसमें भी हिप्पोकैम्पल प्लास्टिसिटी जो है चेंजेस हो जाती है और लोगों को साइकोसिस हो रही है। किसी भी किस्म का फिजिकल मेंटल बिहेवियरल जो स्ट्रेस होता है वो स्ट्रेस स्ट्रेसर कहलाता है और वो आपके जब दिमाग पे एक्ट करता है तो वो परसेप्शन, इम्यून सिस्टम, एंडोक्राइन सिस्टम, नर्वस सिस्टम तीनों को चेंज करता है। तो ये क्या करता है, मैटरनल हेल्थ को तो
खराब करता ही करता है, साथ में जो मदर है वो पोस्टनेटल डिप्रेशन में जाएगी तो बच्चे की अच्छे से केयर नहीं करेगी. कई बार बिकॉज ऑफ दिस इम्यून चेंजेस और इन्फ्लेमेटरी चेंजेस प्रीटर्म डिलीवरीज हो जाती है, मदर की डायबिटीज स्पेसिफिकेट हो जाती है और वो सब कुछ जो है बच्चे में चेंजेस ला सकती है. सो एट द एंड व्हाट आई वांट टू से दैट एंटी नेटल केयर इज नॉट ओनली क्लिनिकल केयर, इट इज डाइट, इट इज एक्सरसाइज एंड मेंटल हेल्थ. दोज ब्लॉक्स आर ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. Yes, pregnancy is indeed a magical, miraculous and maddening, which you think about is a perfect preparation for their other big, that is M word, that is motherhood. That is a pregnancy. We all thinking about going towards the a happy, happy motherhood journey. This is a journey jo kabhi khatam nahi hoti hai aur chalti chali jati hai. Inke saath saath hum aapko ye batana chahenge, दीपिका जर शेयर करेंगी कि हमारा ये नर्चरिंग बर्थ, हमने ये सोचा कि बार बार बताने से बेहतर है कि हम एक बार में ही ये बताएं. ये हर थर्ड थर्सडे को दिसंबर तक ऐसे ही चलेगा और मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि अपने फ्रेंड्स को भी ये चीज़ आप भेजें कि जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें जुड़ सकें. और अगर आप कुछ स्पेशल चाहते हैं कि हम डिस्कस करें तो आप हमें इस पे मैं बता भी सकते हैं जो हम आगे के एपिसोड में ऐड करेंगे. और इन शब्दों के साथ मैं डॉक्टर शेफाली को इनवाइट करती हूं और वो मस्कुलोस्केलेटल फिटनेस की जर्नी पर को ले जाएंगी. ओवर टू यू शेफाली. थैंक यू रागिनी मैम एंड टेक्सोनपाल फार्मास्यूटिकल्स फॉर गिविंग मी द प्लेटफॉर्म टू शेयर माय व्यूज ऑन मस्कुलोस्केलेटल फिटनेस. सो आज हम मोस्टली बात करेंगे एंटीनेटल के बारे में. आपने सुना होगा एंटीनेटल आप प्रेगनेंसी में एक्सरसाइज कर सकते हैं, आपको राय देने वाले बहुत मिलेंगे, ये एक्सरसाइज कर लो, वो एक्सरसाइज कर लो, पर सबका एक यूनिक प्रोग्राम होता है. जैसे हमारी पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं होती, ऐसे ही आपकी फर्स्ट प्रेगनेंसी और सेकंड प्रेगनेंसी सेम नहीं होती और फर्स्ट प्रेगनेंसी आपकी और दूसरी की प्रेगनेंसी सेम नहीं होती है. सो बर्थ एक ऐसी वुमेन सुपर वुमेन पावर है जो भगवान ने आपको दी है. सो उसको लेके आप दुखी मत होइए, उस जर्नी को एंजॉय कीजिए. जैसे आप एक कहीं घूमने जाते हैं, ट्रैवलिंग को एंजॉय करते हैं, ऐसे ही आप अपनी इस जर्नी को एंजॉय कीजिए. जो हमारी बॉडी में चेंजेस आते हैं, मैम ने ऑलरेडी इन चीजों को डिस्कस कर लिया है. हमारी बॉडी में एक अंदर एक चीज अंदर जन्म ले रही है, उसकी वजह से हम ऊपर से लेके नीचे तक हमारी बॉडी कंपनसेट करती है उस चीज को अडॉप्ट करने के लिए, उस चीज को ग्रो करने के लिए. उसकी वजह से हमारी मांसपेशियों में हमारे लिगामेंट्स होते हैं जो जॉइंट्स को प्रॉपर सपोर्ट देते हैं उनमें, उसके बाद मसल्स, आपके लिगामेंट्स, इन सब में बहुत सारे चेंजेस आते हैं जिसको मैम ने ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर लिया है. सो इन सब से क्या होता है, ये हमारी एक नॉर्मल स्पाइन है जिसमें आप ये देख रहे होंगे, ये पीछे की साइड है, यहां से आपकी नेक जो है अंदर की साइड है और ये आपका जहां पे आपके लंग्स फेफड़े होते हैं वहां पे आपकी जो जॉइंट स्पाइन है वो बाहर की तरफ होती है और कमर में अंदर की तरफ होती है. और ये एक पैल्विस है जो आपको यहाँ से आपका बेबी डाउन निकलेगा उससे ये दो जॉइंट्स हैं ये सेपरेट होते हैं. जैसे जैसे वेट बढ़ता है इस पूरी की पूरी स्पाइन में चेंज आता है, नॉट स्पाइन, आपके नीज में भी, आपके फुट में भी, हर चीज में आपको कहीं ना कहीं कैसा ना कैसा चेंज देखने को मिलेगा. और ये जरूरी नहीं है कि सबको चेंजेस मिले, ये नहीं है कि हर एक की प्रेगनेंसी पेनफुल हो, सबका बॉडी का आपका जो प्रीवियस लेवल है उन सबके ऊपर डिपेंड करता है. मोस्टली हम देखते हैं आपकी बॉडी अडॉप्ट करने के लिए आप जब नीचे वेट बढ़ता है तो आपका नेक का पोस्चर आगे आ जाता है, उसकी वजह से आपको गर्दन में दर्द हो सकता है, हाथों में सुन्नपन आ सकता है, या पीछे हम मोस्टली यहाँ पे बोलते हैं कि यहाँ पे दर्द हो रहा है, या कार्पल टनल, आपकी हाथ सुन्न होना शुरू हो जाते हैं. उसके बाद कमर
में दर्द होता है, कईयों को सांस लेने में तकलीफ होती है कि आप सांस ले रहे हैं तो आपके फेफड़े पूरी तरह फूलते नहीं है, उसकी वजह से आपको लगता है ऐसे ऐसे आप गैस्पिंग जो आपकी होती है, आप ऐसे सांस लेने चलते सांस होती है आपकी, और आपको स्टेयर्स चढ़ने में भी बहुत ज्यादा दिक्कत होती है। इसकी वजह से शायटिका, आजकल डॉक्टर गूगल ने सबको बता रखा है कि शायटिका क्या होता है, आप सब पहले ही गूगल में सर्च कर लेते हैं, तो इस चीज का ध्यान रखिए। गूगल एक लेमन टर्म बताता है, जरूरी नहीं है कि आपको वही चीजें जरूर हो, सबका अपना अपना सिस्टम है, सब चीजें अलग अलग होती हैं। उसके बाद आपको एड़ी में भी दर्द हो सकता है क्योंकि आपका वजन बढ़ रहा है, तो आपका जो पूरा का पूरा बॉडी का वेट है आपके पैर झेलते हैं, और इससे जो ग्राउंड के कॉन्टैक्ट होता है वो सबसे ज्यादा होता है एड़ी। एड़ी अगर आपका फुटवेयर प्रॉपर नहीं है तो आपको बहुत ज्यादा पेन होगा एड़ी में। सो सबसे पहले आप अपनी बॉडी को थैंक यू बोलो, जो इतना एक आपकी पावर को ग्रो करने के लिए शक्ति दे रही है, अपनी जगह को ऊपर नीचे अपने अंदर के ऑर्गन्स को पुश कर रही है और इतनी अच्छी आपको यादें बनाने को मिल रही है। सो आपकी प्रेगनेंसी एक जैसी नहीं है, तो आपको जो एक्सरसाइज प्रोग्राम है वो भी आपका एक जैसा नहीं होता, क्योंकि हमारा एक कोई एक लेडी है दो स्टेयर्स दो फ्लोर तक स्टेयर्स विदाउट ऐसे सांस के फूलने से चढ़ जाती है और कोई एक भी नहीं चढ़ पाती है, तो सबका स्टैमिना अलग होता है, तो हर एक का एक्सरसाइज प्रोग्राम भी चेंज होता है। सो हमारे पास इतनी सारी टेक्निक्स है, योगा कर लो या एजुकेशन है, सांस की एक्सरसाइज हो गई, पिलाटिस हो गया, आजकल पिलाटिस के बारे में सब कुछ बहुत सुन रहे हैं, हिप्नोसिस है, वाटर बर्ड टेक्निक है, इतनी सारी टेक्निक्स आ चुकी हैं, तो हम ये जानना चाहेंगे सबसे बेस्ट एक्सरसाइज कौन सी है। सबसे बेस्ट एक्सरसाइज आपके लिए वो है जिसमें आप इंजॉय करो, जिसमें आप अपने आप को रिलैक्स फील करो, वो आपके लिए बेस्ट एक्सरसाइज है। चाहे आप बाहर आपको पौधे लगाना पसंद है, चाहे आपको घर में वर्कआउट करना पसंद है, ये सब सबका अपना अपना अलग तरीका है कि आप किसको एंजॉय कर। तो थोड़े थोड़े मिथ्स हैं हमें कि वेट नहीं उठाना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, तो लेट डिस्कस अबाउट इट। सबसे पहले प्रेगनेंसी में हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइजेस, चाहे आप एथलीट्स थे पहले, आप बहुत ज्यादा एक्सरसाइज करते थे, आपको इस टाइम पे आके आपको वो थोड़ा सा लेवल डाउन करना पड़ता है। हम हाई से मॉडरेट एक्सरसाइज लेके आते हैं पेशेंट की, यानी आपका जो हार्ट रेट है, प्रेगनेंसी में हार्ट रेट आपका ऑलरेडी 10 टू 12 बीट्स अप होता है, तो वो जो हार्ट रेट है आपका 70% आपका मैक्सिमम होना चाहिए, आप उससे ऊपर नहीं जाएंगे। आप बाहर के सपोर्ट्स जैसे रेसलिंग है, बॉक्सिंग है, ये सब चीजें नहीं करनी है, जो सबसे ज्यादा आपका बॉडी का टेम्परेचर रेस कर दे वो एक्टिविटी आपने नहीं करनी है। स्कूबा डाइविंग हो गई, आपको अपनी सांस नहीं रोकनी है, और जिसमें आपको बैलेंस का खतरा है, आप गिर जाओगे, वो एक्सरसाइजेस बिल्कुल भी नहीं करनी है। अदर देन दैट आप सब एक्सरसाइज कर सकते हैं, पर अपनी गायनी के एडवाइस में और एक ट्रेनर की एडवाइस में। सो एक्सरसाइज के लिए कुछ चेकलिस्ट्स हैं। आप सिर्फ हमें दिन एक दिन में सिर्फ 20 से 30 मिनट आपने एक्सरसाइज करनी है, यानी हफ्ते में 5 दिन आपकी एक्सरसाइज के लिए बहुत है, और इन सब में आपका रेजिस्टेंस एरोबिक योगा सब कुछ मिक्स होना चाहिए, क्योंकि आप भी बोर हो जाओगे एक एक एक्सरसाइज करते करते और करवाने वाला भी। और जब आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, वार्म अप और कूल डाउन का होना बहुत जरूरी है, यानी आपने एकदम ऊपर नहीं जंप करना है, धीरे धीरे एक्सरसाइज को बढ़ाना है, इससे आपकी बॉडी में थकान कम महसूस होगी, और पानी खूब पीना है क्योंकि स्वेटिंग होगी। और एक्सरसाइज जब आप कर रहे हैं, सबसे पहले आप क्लियरेंस लेंगे आप अपनी गायनी और मेडिकल टीम से। सो प्रेगनेंसी जब हम एक्सरसाइज कराते हैं तो उसका मेन गोल क्या होता है, सबसे पहले आपकी स्ट्रेंथ को मेंटेन करना। सबसे ज्यादा आपको स्ट्रेंथ चाहिए होती है हाथों में, क्योंकि आपने फ्यूचर में प्रिपेयर करना है अपने बॉडी बेबी को होल्ड करने के लिए, और आपके जो पैर हैं उनमें ताकत इसलिए चाहिए क्योंकि आपका वेट बढ़ रहा है, तो उसमें आप कैसे आपकी मसल्स को उसको संभालना है आपकी बॉडी ने, तो हमें इसीलिए दोनों पैरों की ताकत की भी एक्सरसाइज चाहिए।
और आपका पेट क्या है, पेट में ऐसे बढ़ रहा है तो आगे वाली मसल ऐसे खींची जा रही है और पीछे वाली बेचारी ऐसे छोटी हुई जा रही है, तो हमें इन दोनों का बैलेंस, आपको थोड़ी सी एब्डोमिनल एक्सरसाइज भी और कोर एक्सरसाइज भी चाहिए जो आपके एक्सरसाइज प्रोग्राम, प्रेगनेंसी के एक्सरसाइज प्रोग्राम में आपको इंक्लूड करना है. सो लाइंग ऑन द बैक, यानी आप सीधा नहीं सोएंगे आफ्टर फर्स्ट ट्राइमेस्टर, उससे आप के पेट पे जो लिगामेंट्स हैं, बैक के जो लिगामेंट है वीक होने शुरू होते हैं, उस पे स्ट्रेच पड़ना शुरू हो जाता है और इस वजह से आपके बेबी की ब्लड सप्लाई भी रुक सकती है, क्योंकि एक वेना कैवा होता है जो आपकी बॉडी में गंदा खून आपके दिल की तरफ लेके जाता है, वो सप्रेस हो जाता है यूट्रस से. सो आप सीधे सोना प्रिवेंट करेंगे स्पेशली आफ्टर द फर्स्ट ट्राइमेस्टर, यानी 3 महीने के बाद. आपने कोई एब्डोमिनल क्रंच नहीं करना है, उसके बाद आउटडोर साइकिलिंग नहीं करनी है, कोई जंपिंग वाली एक्सरसाइज नहीं करनी है और एक जगह पे खड़े नहीं रहना है. हम आपके वर्कआउट को कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं, आप में वेट को एड ऑन करके, डिक्रीज करके इंटेंसिटी को. आप फर्स्ट ट्रिमेस्टर में मोशन सिकनेस रहती है, मोस्टली पेशेंट बहुत लेजी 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 फील करता है, तो हम उस पे इंटेंसिटी कम रखते हैं. ये ट्राइमेस्टर टू ट्राइमेस्टर डिपेंड करता है कि हमने आपको कितनी ज्यादा एक्सरसाइज करानी है और कितनी कम. एंड्योरेंस, एंड्योरेंस का मतलब होता है कि हम एक एक्टिविटी को, आपने बेबी को उठा रखा है, उसको कितनी देर तक आप होल्ड कर सकते हो. कोई 2 मिनट में थक जाता है, कोई 5 मिनट में. तो उस एंड्योरेंस को बिल्ड करने के लिए हम एक पर्टिकुलर वेट से आप उसको कितनी बार रिपीट कर रहे हो, उससे आपका स्टैमिना बिल्डअप करते हैं. तो प्रेगनेंसी के टाइम पे आप अपना एक्सरसाइज के बीच में रेस्ट टाइम भी इंक्रीज करेंगे और आपको सपोर्टिव पोजीशन जरूर लेनी है और हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज नहीं करनी है. और म्यूजिक ऐड ऑन कर सकते हैं जिससे आपका बेबी भी और आप भी दोनों एंजॉय करेंगे. चलो ये तो आपकी बात हो गई, आपके बेबी को क्या बेनिफिट मिलेगा. आपके बेबी को एक्सरसाइज करने से वो हैप्पी फील करेगा, उसकी ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होगी, उसका जो हार्ट है, उसका जो एक एंड्योरेंस होता है, हार्ट का काम करने का तरीका होता है, वो बढ़ेगा. बॉडी वेट में भी कुछ कुछ पेशेंट्स में देखा गया है कि उसमें भी चेंजेस आए हैं. और सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है ब्रेन पे, उनका जो मेमोरी है, जो इंटेलिजेंस है, वो भी इम्प्रूव होती है. और लेबर में भी इफेक्ट पड़ता है. आपकी बॉडी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, जो आपका वेट गेन है, मोस्टली 10-12 आइडियल वेट गेन होता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. सो इसको वेट गेन कंट्रोल करने के लिए आप एक्सरसाइज करेंगे, आपका जो ब्लड प्रेशर अप डाउन हो रहा है वो मेंटेन रहता है, आपका जो फिजिकल लेवल है, स्टैमिना है, इवन आपका मूड, आपका सोने का तरीका, थकोगे तो आप सोगे ही एक्सरसाइज के साथ, ये सब चीजें बढ़ती हैं. और डायबिटीज का भी रिस्क कम होता है. आजकल मोस्टली सब डायबिटिक हो रहे हैं बिकॉज ऑफ सेडेंटरी लाइफस्टाइल और जो यहाँ हमारा वर्क फ्रॉम होम है, सारा दिन बैठे रहना है. सो सबसे ज्यादा चीजें हम किस पे ध्यान देंगे, हमारी हैमस्ट्रिंग, जो हमारी जांग के पीछे की मसल्स हैं, और हमारे हिप्स की मसल्स हैं, लोअर बैक की मसल्स हैं, एब्डोमिनल है, चेस्ट है, और पेल्विक फ्लोर होती है जो आपके नीचे यूट्रस को, आपके जो आपका बाथरूम की थैली होती है उसको सपोर्ट करके रखती है. हमें उसे भी ट्रेन करना पड़ता है ताकि आपको आगे लीकेज की प्रॉब्लम ना हो. सो पॉस्चर, सबसे पहले हम बात करेंगे पॉस्चर. पॉस्चर को क्यों मेंटेन करना जरूरी है, क्योंकि आपका जो ये पेल्विस है, जब मोस्टली या तो आपको आगे की तरफ मिलता है जैसे आप ये पिक्चर में देख रहे हैं, या पीछे की तरफ, इससे आपको लेबर में प्रॉब्लम हो सकती है. जब ये आगे और पीछे होगा तो जो आउटलेट होता है उस टाइम आपका बेबी को निकलने में प्रॉब्लम होगा. तो इसको मेंटेन करने के लिए, न्यूट्रल लेवल में रहने के लिए बहुत जरूरी है. इसके लिए टिल्ट कर सकते हैं आगे पीछे, और पेल्विक फ्लोर की मसल्स है उसकी एक्सरसाइज करते हैं, जिससे आपको प्रेगनेंसी डिलीवरी के टाइम में आपको आसानी मिले. खड़े रहने के अलावा आपका जो काम कर रहे हो, वर्क स्टेशन है, उसमें भी आपका पोस्चर गुड होना जरूरी है. इस स्लाइड में कुछ स्ट्रेचेस दिए गए हैं जिसमें आप अपर बॉडी का जो पोस्चर है उसको करेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हम मोस्टली ऐसे काम करते हैं. तो आपका नेक लेवल, कोशिश कीजिए जो आपका लैपटॉप है आपके आई लेवल पे होना चाहिए, प्रॉपर आपकी बाजू रखने के लिए आर्म रेस्ट होना चाहिए, और फुट को न्यूट्रल रहने के लिए, यानी हिप और नी का एंगल है वो 90-90 डिग्री मेंटेन रहेगा,
तो आपको पैरों में दर्द नहीं होगा, क्योंकि मोस्टली होता है हाई मेरे पैर दर्द कर रहे हैं, हाई सूजन आ गई है, और एक फुट रेस्ट का यूज कीजिए और थोड़ी थोड़ी देर में आप अपने पंजों को ऊपर नीचे करते रहिए। सोने का तरीका, हम बेचारे ऐसे हैं कि उल्टा सोने का मन करता है, नहीं सो पाते, सो आप इन सब के लिए स्लीपिंग पॉस्चर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने 8 घंटे एक सोने के लिए निकालने हैं, तो बेटर है आप, बहुत सारे प्रेगनेंसी पिलो आते हैं वो यूज कीजिए। आप ये पॉस्चर देख सकते हैं कैसे एक लेडी सोई हुई है, और बेस्ट रहता है आप सी साइड लाइन वाला कुछ सी शेप का एक प्रेगनेंसी पिलो आता है, जिसे आप फ्यूचर में ब्रेस्ट फीडिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं, बेबी को फीड कराने के लिए भी कन्वर्ट हो जाता है। और पॉस्चर इंपॉर्टेंट है एक्सरसाइज में, आप यूट्यूब देख के एक्सरसाइज कर रहे हैं, ये एक्सरसाइज कर रहे हैं, पर जब तक आपकी प्रॉपर अलाइनमेंट नहीं होगी बॉडी की, जहां पे जो एक्सरसाइज किसी मसल को काम करने के लिए दी गई है वो नहीं होगी, तो पॉस्चर बनाने से, ऐसे ऐसे एक्शन करने से कुछ नहीं होगा। आप सिंपल इसमें देखिए, यहाँ पे इसकी नी टेढ़ी है, यहाँ पे सीधी है, तो ये पॉस्चर मेंटेन करना जरूरी है। ये आपको वीडियो में नहीं बताया जाएगा, ये आपको एक ट्रेनर बता सकता है कि प्रॉपर क्या टेक्निक है। इसमें आप देख रहे हैं यहाँ पे आपका पेट बाहर निकला हुआ है, यहाँ पे यानी आपकी जो अंदर पेट की मसल है, अंदर इंटरनल मसल है जो आपकी रीढ़ की हड्डी को सपोर्ट करती है, वो प्रॉपर तरीके से काम कर रही है। सेम ये स्क्वाटिंग पोजिशन है, इसमें आपकी स्पाइन स्ट्रेट होना जरूरी है, आप ऐसे कर नहीं कर सकते। अगर ये पॉस्चर नहीं होता तो आप ऐसे सपोर्ट कर सकते हैं हाथ में, या एक योगा ब्लॉक यूज कर सकते हैं अपने इस पोजीशन को मेंटेन करने के लिए। आप सपोर्ट मेजर कीजिए, मॉडिफाई कीजिए एक्सरसाइज को, इंस्टेड ऑफ दिस आर्क बन रही है, उससे आपकी बॉडी और खराब हो रही है। तो सबसे पहले क्या होता है, मोस्टली देखा गया है ये जो दो बोन है ये दोनों सेपरेट हो जाती हैं, ये इसीलिए आपको नीचे वाले पोर्शन में बहुत ज्यादा पेन होता है। उसके लिए आप क्या क्या कर सकते हैं, दोनों लेग्स को पैरेलल रख सकते हैं, अपने पेट की एक्सरसाइज कर सकते हैं, और अपनी एक्सरसाइज को मॉडिफाई करना है अलग अलग, दोनों एक इस दिशा में, इस दिशा में ऐसे पैर नहीं रखने हैं, दोनों को ऐसे रखना है। अपनी कोर मसल को स्ट्रेंथ कीजिए, और आपकी अडक्टर थाई की जो अंदर वाली मसल होती है उसको स्ट्रेंथ करना है। सेम लाइक आपकी बॉडी में आपको योगा की, हाय मेरे पैर में दर्द हो रहा है, क्रैम्स आ रहे हैं, मोस्टली हम फील करते हैं क्योंकि वेट बढ़ रहा है, ठीक है, और पेल्विक फ्लोर है। आप ये देखिए एक बॉल इतनी थी और ये नीचे एक स्विंग है जो आपकी पेल्विक फ्लोर मसल है, जैसे जैसे वो कर रही है बेचारी, उसके अंदर इलास्टिसिटी बढ़ गई है, उसको इतना खींच लिया, इतना खींच लिया, तो वो टूट भी सकती है। आपको बाद में प्रॉब्लम आएगी कि मेरी बच्चेदानी बाहर निकल रही है, पॉटी वाली जगह बाहर निकल रही है, तो उसके लिए हम पेल्विक फ्लोर की एक्सरसाइज कराते हैं। आप उसको ऐसे फील कर सकते हैं जैसे आप एक टिश्यू बॉक्स में से आप टिश्यू निकाल रहे हैं, ऐसे मींस आप अपनी वेजाइनल मसल को अपर की तरफ पुल कर रहे हैं। यह एक टेक्निक होती है सिखाने के लिए। सो क्रंचिंग मत करना, अपनी स्पाइन को न्यूट्रल रखना है, और मेन इसमें है आपकी एक टीए मसल होती है, ट्रांसवर्स एब्डोमिनस, लोअर पोर्शन में होती है अम्बिलिकस से नीचे और थाइस के बीच में, उसको ट्रेन करना है, और सांस डायफ्रामेटिक ब्रीथिंग। डॉक्टर शेफाली जस्ट 3-4 मिनट्स। ओके डन डन मैम। और फीट, अगर पैरों में सूजन है तो अपने पैरों को उठाइए, फुट को मॉडिफाई कीजिए या सपोर्टिव शूज यूज कीजिए। कार्पल टनल हाथ में है तो आप ऐसा पोस्चर रख सकते हैं अपने हाथ का, और ये आपकी अपर बैक की सीक्वेंस है, ऐसे एक्सरसाइज कर सकते हैं। एसआई जॉइंट है, पीछे कमर में दो डिंपल्स होते हैं, वहां पे पेन होता है, तो ये कुछ एक्सरसाइज है जिसमें आपने उल्टा लेट के नहीं, यहाँ पे आप देखिए चेयर का यूज किया गया है आपकी स्पाइन को इलोंगेट करने के लिए, तो आप ऐसी मॉडिफाई करनी है। प्लीज ये सारी एक्सरसाइज अंडर सुपरविजन होगी और अंडर ट्रेनर होगी। ये लेग क्रैम्स के लिए है, पैरों में बहुत ज्यादा पेन हो रहा है, ये योगा हुए, ये पॉस्चर है पूरी स्पाइन स्ट्रेच करने के लिए, और मसल रिलीज, बहुत ज्यादा मसल में टाइटनेस रख रही है, तो एक फॉर्म रोलर आता है वो हम आपको देते हैं आपकी मसल रिलीज करने के लिए, जहां जहां आपको पेन है, मसल टाइट है। ये कुछ रिलैक्सेशन पोजेज हैं, पर हाँ सबसे ज्यादा जोर दिया गया है आपके कपल पोजेस को, जो आपको एज ऑफ लेबर, आगे लेबर में भी आसानी मिलती है, और आपकी जो रिलेशनशिप है उसको बिल्डअप करने के लिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में ये बहुत ज्यादा होता है।
एक स्विस बॉल आती है जो आपको मोस्टली लेबर के लिए यूज की गई है, जिसमें आप अप डाउन करके बाउंसिंग करके आप अपनी पेल्विक फ्लोर मसल को रिलीज कर सकते हैं जो टाइट हो जाती है प्रेगनेंसी में. वॉकिंग इज द बेस्ट एक्सरसाइजेस. सो योगा प्रेग्नेंट योगा और पिलाटस. सो हम इन दोनों को कंबाइन करके योगा लेट्स करते हैं, जिसके हम पिलाटस और योगा दोनों के जो इफेक्ट्स हैं उन दोनों को कंबाइन करके आपको बैलेंस लाते हैं, आपकी मसल में फ्लेक्सिबिलिटी, आपका जो ब्रीदिंग है वो नॉर्मल होता है, पॉस्चर सही होता है और स्ट्रेस रिलीफ होता है. सो फर्स्ट ट्रिमेस्टर, सेकेंड ट्रिमेस्टर, थर्ड ट्रिमेस्टर, तीनों में अलग अलग प्रोग्राम होते हैं. एक एक्सरसाइज आज सिखा दी उसको प्रेगनेंसी एंड तक लेके जाते हैं लोग, ऐसा नहीं होता क्योंकि हर टाइम आपकी बॉडी चेंज हो रही है और आपको अलग अलग रिक्वायरमेंट है हर चीज की. तो ये ऐसे ऐसे एक सिंपल एक्सरसाइज, हम आप पुशअप कर रहे हैं, पुशअप करके फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हम ऐसे करेंगे, सेकेंड थर्ड फोर्थ ट्राइमेस्टर मीन्स जब आप 40 दिन आफ्टर डिलीवरी के 40 दिन में हम ऐसे पुशअप करते हैं. सो थैंक यू सो मच. Now I invite Dr. Thank you, Ragini ma'am. चलें फिर mental fitness की ओर. Dr. Munia. Hi everybody, I'm Dr. Munia Bhattacharya, senior consultant psychologist. Today I will discuss about mental health during pregnancy. So after marriage, 90% or 80% every couple की wish होती है कि मैं माँ बनूँ या मैं पापा बनूँ. तो एक साल बाद या दो साल बाद या तीन साल बाद ये विश ग्रो करने लग जाती है कि मेरी भी फैमिली प्लानिंग हो, मेरी भी बच्चे आए. तो उस समय हम लोग सुनते हैं अपने एल्डर से, बड़ों से या नेबर से या अपने लव्ड वन से कि तुम्हें इस जर्नी में हैप्पी रहना होगा, जॉयफुल रहना होगा, पॉजिटिव सोचना होगा और अपने हेल्थ पे ध्यान देना होगा. पर क्या हम लोग ये कर पाते हैं? हमेशा नहीं हो पाता है. ऐसा क्यों? बिकॉज कुछ जैसे डॉक्टर रागिनी मैम ने बोला कि हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते रहते हैं, हार्मोनल चेंजेस होते हैं, या कुछ ट्रॉमेटिक थिंग्स हुआ रहते हैं कुछ दिन पहले ही या कुछ सालों पहले, या अभी इस कोविड टाइम में भी बहुत लव्ड वन के डेथ हम लोग सुने हैं. तो वो ट्रॉमेटिक इवेंट्स हमें हॉन्ट करते रहते हैं, फैमिली इश्यूज होते हैं. कभी मेरे पास पेशेंट आते हैं, बोलते हैं कि मेरी मुझे कोई हेल्प करने वाला नहीं है, हेल्पिंग हैंड नहीं है. या चाइल्डहुड पीरियड से हम लोग देखते आते हैं मूवी में, मूवी हमारे लिए एक आइडियल बन जाती है. चाइल्डहुड पीरियड से देखते आते हैं कि जैसे ही प्रेग्नेंट हुई बहू मदर इन लॉ, फादर इन लॉ, हस्बैंड पलकों में बैठा के रखते हैं, बेड से उतरने नहीं देते. तो कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड हमारे बैठ जाता है कि प्रेग्नेंट मतलब तुम रानी हो गई, क्वीन हो गई. और वो जब सच्चाई में कभी कभी दिखता नहीं है तो हम लोग टूट जाते हैं और हम लोग कंप्लेन करना स्टार्ट कर देते हैं कि अरे मुझे तो ये रानी वाली क्वीन वाली वो मिल नहीं रही है. प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, डिफिकल्टीज होती है कंसीव करने में, मिसकैरेजेस हो जाते हैं. तो ये सारे इश्यूज हमें हमेशा हैप्पी रहने नहीं देती है. और जब हम लोग, और उसमें क्या दिखाई देता है हमें, कॉन्स्टेंट टीयर्स एंड फीलिंग ऑफ सैडनेस होती है. पेशेंट हमारे पास आके बोलते हैं कि मुझे पता नहीं सब कुछ अच्छा है पर मेरा रोना ही नहीं रुक रहा है, अननेसेसरी मेरे आंसू निकले जाते हैं. इवन मेरे सामने बैठ के भी वो रोते हैं और एक्सेप्ट भी करते हैं कि कुछ भी नहीं हुआ है, फिर भी मैं रोए जा रही हूँ पता नहीं क्यों. तो ये सारी चीजें दिखाई देती है. स्लीपलेस नाइट होता है, डिफिकल्टी इन कॉन्सेंट्रेटिंग, मैं ये भूल गई, मुझे ये मेल भेजना था मैं ये मेल भेजना भूल गई, या मैं गैस ऑफ करके ही ऑफ करना ही भूल गई, चाय निकल गया या दूध निकल गई. तो ये सारी कॉन्सेंट्रेशन में प्रॉब्लम होती है. एक्सट्रीम इरिटेबिलिटी होती है, इनएबिलिटी टू एंजॉय एनीथिंग एनी मोर. एक्सट्रीम फटीगनेस होता है, जैसे डॉक्टर शेफाली ने भी बताया था कि फटीगनेस होता है. फीलिंग ऑफ आइसोलेशन और लोनलीनेस की फीलिंग भी होती है, जिसके कारण हम क्या देखते हैं, अर्ली लो बर्थ वेट होता है, प्रीटर्म डिलीवरी होती है, मिसकैरेजेस हो जाते हैं, जिसके कारण पुअर इम्यूनिटी होती है. मेंटल हेल्थ इश्यूज होते हैं, फिजिकल हेल्थ इश्यूज होते हैं. कभी कभी होता है कि पुअर इम्यूनिटी के कारण या प्रीटर्म डिलीवरी के कारण आगे चल के बच्चे में बहुत सारे मेंटल हेल्थ इश्यूज दिखाई देते हैं. बच्चे के अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं होता है. हम लोग बोलते हैं ना कि उसके बच्चे को स्टेज फोबिया है पता नहीं क्यों, या हम लोग खुद बोलते हैं कि हमें स्टेज फोबिया है, या इंटरव्यू में मुझे डर लगता है. बिकॉज ये एंटीनेटल टाइम में हम लोग जो स्ट्रेस लिए रहते हैं वो कहीं ना कहीं बच्चे पे इफेक्ट डालता है और ये हमारे मेंटल हेल्थ इश्यूज दिखते हैं.
तो हाउ टू बी हैप्पी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. हम लोग कभी नहीं चाहेंगे कि हमारे बच्चे के साथ ये सारी चीज हो, इसलिए हम ये भी जानना चाहेंगे कि हमें हैप्पी कैसे रहना है. सो टेक ईच डे एज इट कम्स. यू शुड ऑलवेज लीव इन द मोमेंट फॉर योर बेबी. जैसे हम लोग कभी कभी होता है कि सोचने लग जाते हैं कि उसने मुझे ये बोला, उसने मुझे ये बोला, उस पे फोकस ना करके हमें सिर्फ अपने बेबी पे और अपने हेल्थ पे फोकस करना है. हम लोग जैसे एक एग्जांपल दे रही हूँ, हमारे पास बहुत लोग हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं, हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे कलीग्स हैं, हमारे लव्ड वन हैं. उनमें अगर एक या दो लोगों ने मेरे साथ गलत बिहेव किया, उसके लिए अगर हम रोने बैठ जाएंगे, तो जो मेरा बेबी सिर्फ और सिर्फ मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरे वूम में है, उसके लिए हम नहीं सोच रहे. अगर हमें सामने वाले ने कुछ बोला और हम रोने लग गए, और जिससे मेरा बेबी मुझसे जुड़ा हुआ है मेंटली, फिजिकली, डाइट वे में, उसको कितनी तकलीफ हो रही होगी. तो हमें अभी सोचना होगा इस टाइम कि मुझे इस 9 मंथ के लिए ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेरे बच्चे का ध्यान रखना, और सिर्फ मुझे मेरे बच्चे का ही ध्यान रखना होगा, क्योंकि इस समय मेरे बच्चे के पास मेरे अलावा कोई नहीं है. हेल्दी लाइफस्टाइल्स. इस प्रेगनेंसी के टाइम में हमें लेथार्जिक फील होता है, फटीगनेस होने लग जाती है, जिसके कारण हम कुछ भी मन नहीं करता है. तो इस टाइम हमें एक्सरसाइज पे फोकस करना होगा, हेल्दी ईटिंग पे फोकस करना होगा. कभी कभी हमें लगता है कि किस चीज की क्रेविंग हो रही है, खट्टा खाने का मन कर रहा है, या डायबिटिक है वो पेशेंट और उसके बाद भी मन कर रहा है कि मैं मिठाई खाऊं, क्योंकि प्रेगनेंसी में ये सारी क्रेविंग्स होती हैं. तो हमें समझना होगा कि हमारी प्रायोरिटी क्या है, क्या हमारे क्रेविंग को फुलफिल करना, या हमारे बच्चे पे इस क्रेविंग को फुलफिल करने के लिए जो असर होगा, इफेक्ट आएगा, उसको फोकस करना. तो हमें अपने क्रेविंग पे भी फोकस करना होगा, उस पे कंट्रोल करना होगा. यू हैव टू प्रैक्टिस मेडिटेशन एंड योगा टू कीप अवे फ्रॉम नेगेटिविटी. कभी कभी होता है कि हम लोग अगर एक ही चीज बार बार सोचने लग जाते हैं कि मेरे साथ ये हुआ, मेरे लव्ड वन ने मुझे ये बोला, तो हमारा माइंड उसे एज अ कमांड लेकर, उसे प्रैक्टिस देकर, उसे बार बार याद दिलाएगा कि तुम्हें ये हुआ है. माइंड उसे एज अ पैटर्न क्रिएट कर लेता है. तो हमें मेडिटेशन करना होगा, और उस मेडिटेशन में हमें पॉजिटिव थिंग सोचनी होगी. ये मैजिक की तरह नहीं है कि एक दिन में आपको चेंजेस दिखेंगे, बट हाँ, आप अगर रोज करेंगे और फोकस करेंगे अपने हैप्पीनेस में ड्यूरिंग मेडिटेशन, इट विल हेल्प यू लॉट. ब्रीदिंग एक्सरसाइज फोकस करना होगा. जब आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे तो आईज क्लोज करके आपको फील करना होगा कि आपके सामने एक कलर है जो कि पॉजिटिविटी का कलर है, हैप्पीनेस का कलर है. उस हैप्पीनेस के कलर को आपको नोज ट्रेल से, अपने नोज से उसे ब्रीद इन करना होगा और फील करना होगा कि वो हैप्पीनेस का कलर आपके पूरे माइंड में, बॉडी में, ईच एंड एवरी सेल्स में, नर्व्स में स्प्रेड हो रहे हैं और आप हैप्पी फील कर रहे हैं. एंड उसी समय आपके माइंड में जहां आपको पेन फील हो रहा है, हार्ट फीलिंग हुई है, या तकलीफ हुई है, या आपको लग रहा है मुझे इसने कुछ नेगेटिव हार्श वर्ड बोल दिए मेरे लव्ड वन ने, तो उस वर्ड को एक कलर देना होगा, उस फीलिंग को, इमोशन को एक कलर देना होगा, और वो आपके माउथ से फील करना होगा कि वो कलर के रूप में वो नेगेटिव वर्ड्स आपके माउथ से निकल रहे हैं. ब्रीदिंग एक्सरसाइज में ये एवरी डे अगर आप करेंगे तो आपके जो बैगेजेस हैं वो फ्लश आउट हो जाएंगे. इट विल हेल्प यू टू वेंट आउट योर नेगेटिव थॉट्स. राइट अ जर्नल. कभी कभी हम लोग अगर जर्नल लिखे इस पीरियड में तो हमें बहुत हैप्पीनेस फील होता है, बट हाँ, मेक श्योर करें कि हम लोग जर्नल लिखते टाइम सिर्फ पॉजिटिव पे ही फोकस करें, ताकि हम प्रेगनेंसी के बाद भी सोच सके कि इस प्रेगनेंसी के ड्यूरिंग हमें क्या क्या पॉजिटिवनेस मिली है. जैसे अभी करीना कपूर का बुक निकला है और हम लोग देख रहे हैं कि उसने अपने बुक में प्रेगनेंसी की जर्नी लिखी है. तो ऐसा नहीं है कि करीना कपूर की लाइफ में कभी अनहैप्पीनेस आया ही नहीं होगा, प्रॉब्लम्स दिखे ही नहीं होंगे, ऐसा नहीं है. पर उसने अपने हैप्पीनेस को फोकस किया है, वो हमारे तक स्प्रेड होगा कि हैप्पीनेस कैसे ढूंढा जाता है. तो हमें जर्नल भी लिखना होगा जिसमें हैप्पीनेस को फोकस करना है. वी हैव टू बी इन्वॉल्व इन प्रिपरेशन फॉर द अराइवल ऑफ द बेबी. कभी कभी हम लोग एक्टिविटीज वो करेंगे जिसमें हमें एक्साइटमेंट मिले कि बेबी आ रहा है, बेबी के लिए हम क्या करेंगे, क्या प्लानिंग करें, उस पे फोकस करें. हमें लव्ड वन ने क्या बोला, हमें इसने फोकस नहीं किया, इसने मुझे प्यार से नहीं बोला, इन चीजों पे फोकस ना करके हमें सिर्फ अपने बेबी के अराइवल पे फोकस करना होगा.
पैम्पर योरसेल्फ। हम लोग जो, जैसे मैं अभी थोड़ी देर पहले ही बोल रही थी कि हम लोग मूवी में देखते आए हैं बचपन से कि प्रेग्नेंट मतलब पलकों में रखना, और जब वो नहीं दिखता है तो हमें अनहैप्पीनेस फील होती है कि उसने मुझे पैम्पर नहीं किया, ये जर्नी तो पैम्पर करने वाली है। पर जब तक अगर हम लोग खुद को अपने आप से प्यार नहीं करेंगे, खुद को पैम्पर नहीं करेंगे, तब तक बाकी सामने वाला कितना भी पैम्पर करे हम लोग उससे हैप्पी नहीं रहेंगे, हम लोग सेटिस्फाइड हो ही नहीं पाते, हमें कहीं ना कहीं कमियां महसूस होने लग जाती है। तो अपने आप को पैम्पर करना होगा। मैं यहाँ जस्ट एग्जाम्पल में लिखी हूँ स्पा के लिए, मसाजेस के लिए, बट इट्स नॉट नेसेसरी कि वो आपके लिए हेल्पफुल हो। आपके लिए अपने आप को पैम्पर करने के लिए जो जो चीज जरूरी है उस पर आपको फोकस करना होगा। Enjoy your heightened senses. इस टाइम ड्यूरिंग प्रेगनेंसी हमारे senses बहुत ज्यादा enhance हो जाते हैं। So इस टाइम हम लोगों को एवरी डे पार्क में जाना चाहिए, पार्क में बर्ड्स के साउंड को फोकस करना चाहिए, फ्लावर्स के स्मेल को फील करना चाहिए, स्मेल लेना चाहिए, नेचर को फील करना चाहिए, और उसे एंजॉय करते हुए उस यादों को समेटते हुए घर आना चाहिए, और ड्यूरिंग स्लीपिंग टाइम उस सुंदर से सीन को, नेचर को, जो आवाज हमने सुनी, जो फील किए हम लोग हवा को, उसे फील करते हुए रात को हमें सोना चाहिए। डेलीगेट वर्क्स। कभी कभी होता है ना कि हम लोग गुस्से में सोचते नहीं मुझे ही करना है ये काम, मुझे ही करना है, क्योंकि उसने मुझे सामने से आके बोला नहीं कि चलो मैं तुम्हारा ये काम बांट लेती हूँ, उसे फील ही नहीं हो रहा है मेरी तकलीफ की कि देखो मैं प्रेग्नेंट हूँ और उसने मुझे बोला ही नहीं कि तुम आधा काम करो मैं आधा करती हूँ। ये सब ना सोचते हुए अपने वेलफेयर के लिए सोचना होगा। अगले सामने वाले को शायद नहीं समझ में आ रहा है कि आपको कितनी तकलीफ है या आप ये बेयर नहीं कर पा रहे, तो सामने वाले आप कब ऑफर करे इसका वेट ना करते हुए अपने वर्क को डेलीगेट कर दे, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बांट ले, जितना आपसे हो सकता है उतना करे, ये ना सोचे कि वो क्या सोचेगा या गिल्ट फील में ना रहे, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ 9 मंथ की बात है। अगर इस 9 मंथ में अगर आप हैप्पी रहना नहीं सीखेंगे तो ये आपका जो प्रॉब्लम है वो बच्चा कैरी करेगा, और उसके एडल्टहुड में, उसके एडोलेसेंट पीरियड में ये सारे प्रॉब्लम्स उसे दिखाई देंगे। तो हम लोग सिर्फ 9 मंथ को अगर फोकस करें तो हमारा बच्चा थ्रू आउट अपनी लाइफ अपने मेंटल हेल्थ को, फिजिकल हेल्थ को अच्छा कर पाएगा। रीड अप एंड स्टे सेल्फ इन्फॉर्म्ड। रीडिंग अबाउट योर प्रेगनेंसी। कभी कभी आप फोकस, यहाँ जो जो प्रेगनेंट लेडी आप लोग एंटीनेटल पीरियड में जो जो है, आप लोग ये नोटिस करे होंगे कि जब आप लोग कुछ देखते हैं जहाँ प्रेगनेंट लेडी की चीज दिखाती है या वीडियो दिखाता है या कुछ आर्टिकल होता है, हम लोग उस पर ज्यादा फोकस हो जाते हैं, क्योंकि हमारा माइंड उसे उस नॉलेज को लेने के लिए सीख होता है। तो अपने आप को उस प्रेगनेंसी के बुक्स पे फोकस कीजिए, वीडियोस पे फोकस कीजिए, बच्चे के क्या चेंजेस होते हैं, किस समय बच्चे की ग्रोथ होती है, किस समय बच्चे की किस तरह की मूवमेंट होती है, उस पे फोकस कीजिए। प्रिपेयर फॉर पेरेंटिंग। कभी कभी होता है ना कि हम लोग ऐसे तो जो ज्वाइंट फैमिली से आते हैं उन्हें पता रहता है कि हाँ मेरे कजिन को न्यू बॉर्न बेबी हुआ था, उसने कैसे उसे बड़ा किया, या नैपी कैसे चेंज करते हैं, बच्चा जगता कैसे है, या कैसे वोमिट कर देता है, ओवर फीडिंग हो जाती है, तो कुछ लोग सीखते हैं। अभी न्यूक्लियर फैमिली में सब हम लोग रहते हैं इसलिए हमें पता नहीं होता है कि बच्चा क्या करता है इस समय, कैसे उनकी मूवमेंट होती है, आफ्टर प्रेगनेंसी क्या होता है, तो ये थॉट्स हमें हॉन्ट करते रहते हैं कि क्या पता मैं संभाल पाऊंगी कि नहीं। तो वहां आप अपने मदरहुड के अपने फ्रेंड से बात कीजिए, या जो अपने फ्रेंड्स हैं, या जो भी बुक रीड करके अपने इस नॉलेज को प्रिपेयर कीजिए। मेक टाइम टू कनेक्ट विथ योर बेबी। हम लोग चाइल्डहुड पीरियड से ही सुनते आए हैं महाभारत में अभिमन्यु की कहानी। तो अभिमन्यु जब पेट में थे, मदर वूम में थे, तो उन्होंने सुना था अपनी मम्मी से कि कैसे चक्रव्यूह में जाते हैं। ठीक उसी तरह से ये ट्रू स्टोरी रिसर्च में भी देखा गया है कि मदर वूम में अगर बेबी है और मम्मी एक म्यूजिक सुने जाती है, कोई एक गाना मम्मी का फेवरेट गाना है और मम्मी वो गाना सुने जाती है, तो आफ्टर डिलीवरी भी अगर बच्चा रो रहा है वो म्यूजिक सुनते ही बच्चा चुप हो जाता है। तो यहाँ पे इसका मतलब मदर वूम पीरियड से बच्चा वो सूदिंग म्यूजिक एंजॉय कर रहा है।
तो अपने बेबी से कनेक्ट होइए, उनसे बात कीजिए, रिचुअल्स बात हो या अपने प्यार की बात हो, पैम्परिंग बातें हो, सब कुछ अपने बच्चे से शेयर कीजिए जब भी आपको टाइम मिले। ये आपको बहुत हैप्पीनेस देगा क्योंकि उस समय सिर्फ और सिर्फ सबसे ज्यादा साथी है आपका बेबी जो कि आपके मदर वूम में है। गो विद द फ्लो, हमें प्रिपेयर रहना होगा लेबर के लिए। अगर ये भी प्लान करना होगा कि अगर लेबर पेन लेबर ना हुआ तो हमें फ्लेक्सिबल रहना है कि हमारे साथ ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ताकि अचानक से जो हम माइंडसेट करके रखे हैं उससे हटकर कुछ हो तो हमें प्रॉब्लम ना हो। तो हर तरह की चीजों को हमें माइंडसेट करके रखना होगा और हमें फ्लो के साथ जाना होगा। शॉपिंग फॉर द बेबी, कभी कभी हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे कपल्स अपने पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए शॉपिंग करते हैं। हमारे बहुत से माइथोलॉजी में है कि पहले से बेबी के लिए कुछ खरीदा नहीं जाता है, कुछ लोग ये मानते हैं। तो अगर जो मानते हैं वो प्लान कर ले, अपने माइंड में लिस्ट बना ले कि हाँ मुझे ये बेबी के होने के बाद खरीदना होगा। कुछ लोग पुराने कपड़े बच्चों को पहनाते हैं, शुरू में नया कपड़ा नहीं देते हैं, तो प्लान करके रखना होगा कि किससे मुझे पुराना, किस मदर से पुराना कपड़ा मांग के रखना होगा क्लोथ्स, उसे डेटॉल से या जैसे भी हाइजीन करके तय करके रखना होगा ताकि बेबी होने के बाद वो प्रॉब्लम हमें ना दिखे। तो बेबी के लिए बिल्कुल शॉपिंग करके हो या किसी से पुराने कपड़े क्लोथ्स बोरो करके हो, हमें प्रिपेयर रहना पड़ेगा। रिकनेक्टिंग विथ योर पेरेंट्स, कभी कभी होता है ना कि हम लोग इतने घबराए रहते हैं कि हमें समझ में नहीं आता है कि हम किससे बात करें। तो दिस इज द गुड टाइम कि आप अपने पेरेंट्स से पूछिए कि उनकी मदरहुड जर्नी कैसी थी, उन्होंने क्या एक्सपीरियंस किया था, क्या प्रॉब्लम्स होते थे। ये सारी चीजें पेरेंट्स से जब हम लोग सुनते हैं कि हाँ उनकी ये प्रॉब्लम्स थी, उनकी मदरहुड जर्नी ऐसी थी, तो वो भी हमें बहुत रिलैक्सेशन और रिलीफ देता है, हमें नॉलेज फील कराता है। मेक न्यू फ्रेंड्स, हम लोग न्यू फ्रेंड्स बनाए जो कि प्रेग्नेंट हैं, जो मदरहुड पे एंटीनेटल जर्नी से जा रहे हैं, या जहां हम लोग हॉस्पिटल में जिस डॉक्टर को दिखाने जा रहे हैं उनसे जो जो एंटीनेटल मदर्स हैं उनसे उनका फोन नंबर मांग के उनसे अपनी प्रॉब्लम डिस्कस करें, या व्हाट्सएप में एक ग्रुप बना लें जिसमें हम लोग अपने प्रॉब्लम्स अपने इमोशंस शेयर कर पाए, जो कि आपको बहुत हेल्प करेगा। बी प्रूडेंट, अपने फाइनेंस को भी ठीक रखना होगा कि हाँ इतना मेरा खर्च है तो इतना मुझे यहाँ सेविंग्स करनी होगी ताकि अचानक से वो बर्डन हमें फील ना हो। मैनेज योर हेल्थ, वेट गेन होता है तो इसके लिए दुखी मत होइए कि मैं इतना एक्सरसाइज करके दुबली हुई थी आप फिर से मोटी हो गई। ये आपके 9 मंथ की जर्नी है जो कि हमें एंजॉय करना है। बट यस, अगर आपके थायराइड के कारण, डायबिटिक्स प्रॉब्लम के कारण ये सारी चीजें हो रही है तो वहां डॉक्टर से आपको कंसल्ट करना पड़ेगा। प्रीनेटल मसाजेस लेने पड़ेंगे, बट जो एक्सपर्ट है, सर्टिफाइड है, उनसे आप मसाज लेंगे तो आप बहुत रिलैक्स फील करेंगे। बैक एक, बॉडी एक बहुत ठीक होगा, स्वेलिंग्स ठीक होंगे, बॉडी में ब्लड सर्कुलेशंस बढ़ेंगे। एंड अगर इनसे भी ना ठीक हो तो हमें इंटरपर्सनल साइकोथेरेपी लेना होगा, रिलैक्सेशन थेरेपी लेनी होगी, हिप्नोथेरेपी लेनी होगी, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी लेनी होगी या कपल थेरेपी लेनी होगी। थैंक यू सो मच। तो मुनिया, वंडरफुल प्रेजेंटेशन, थैंक यू मैम। लगता है जो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं इससे मुझे ये महसूस होता है काफी बेनिफिट हुए होंगे। एंड एवरीवन इज फ्री टू शेयर विद योर पेशेंट्स, फ्रेंड्स और फैमिली ऑल दीज रिकॉर्डिंग्स। इट विल बी अवेलेबल ऑन द यूट्यूब ऑफ द जैक्सन पाल चैनल। एंड नाउ द लास्ट पार्ट हैज कम विद डॉक्टर चंदन, हु इज गोइंग टू डिस्कस इट इन डिटेल। जस्ट टू सम अप, थैंक यू। गुड इवनिंग एंड welcome to the nurturing birth second part. So to sum up, the introduction by Dr. Agni was about the problems faced during the antenatal period, the stress as well as the need for exercise. आप लोगों को सब कुछ बताया गया है। So to just to sum up, मैं जो most important take home messages है कि exercise ध्यान से कीजिएगा, सोच समझ के कीजिए, और हर कोई इंसान जो है अलग अलग, एवरी पेशेंट इज डिफरेंट एंड एवरी पेशेंट्स नीड्स इन डिफरेंट ट्राइमेस्टर्स इज डिफरेंट, सो यू हैव टू
take the care of the specialist and do the exercise. Second was, hello. Am I audible? Hello? Yes, ma'am. Yeah, I'm audible. Am I audible? Yeah. Okay. So, there are many questions which had come to us. First was, I am feeling very weak. What should I do? So reasons for feeling weakness is because of the increased levels of estrogen and progesterone in the pregnancy, lower blood pressure and blood sugar. कभी कभी इंसान को लोअर अक्सर पेशेंट आते हैं मैडम मेरा ब्लड प्रेशर लो हो गया था और मुझे बहुत वीकनेस हो गई थी. तो घबराइए मत, ब्लड प्रेशर लो कोई ऐसी खास बीमारी नहीं है. आप पानी पी सकते हैं, थोड़ा सा उसमें नमक और थोड़ा चीनी डाल दीजिएगा अगर आप डायबिटिक नहीं है, या अगर हैं भी तो कभी कभी डायबिटिक पेशेंट्स का भी शुगर लो हो सकता है और शुगर पीते ही आपका ऐसा जो है जो चक्कर आने होते हैं वो ठीक हो जाएंगे. And it is also because of increased blood flow, disrupted sleep. This is very important. कभी कभी आपको बहुत sleep problems होती है, इस वजह से भी आपको कमजोरी महसूस हो सकती है. कुछ digestion issues हो सकते हैं, morning sickness early trimester में हो सकता है, और कभी stress और anxiety होती है, उससे भी आपको काफी weakness लगेगी. Frequent urination, ये अक्सर बहुत ज़्यादा urine pass हो जाता है, उस वजह से भी आपको कभी कभी चक्कर आने शुरू हो जाएंगे. Heartburn, और कभी कभी इतना ज़्यादा pain होता है कि आगे pain की वजह से भी आपको कमजोरी आनी शुरू हो जाती है. तो क्या करना चाहिए अगर आपको ऐसा लगता है कि चक्कर आ रहे हैं? Take a nap, eat healthy meals and stay hydrated. Keep your bedroom dark, clean and cold. Keep a pregnancy journal or dream diary. Dream diary के बारे में डॉक्टर मुनिया ने आपको बताया, जो भी आप पॉजिटिविटी दिन में करोगे उसको आप राइट डाउन करो जैसे जर्नल में होता है, तो आपको अच्छा लगेगा. अच्छा अच्छा करोगे, अच्छा सोचोगे तो अच्छा ही होगा. Avoid caffeine after lunch time and pamper yourself. Pamper yourself, Dr. Munia has very well explained how to do that. Ask family and friends, take a warm bath, ask your partner for a massage, and take a break and exercise. When to contact a doctor? If there is too much of, you are not able to sleep for about days and nights together, and restless leg syndrome, and there is uncontrollable urge to move your legs while resting. Sleep apnea, this means when you are not able to sleep and you get serious breathlessness, then you have to contact the doctor. And preeclampsia, you might be having increased blood pressure. So this is a very common complaint that my legs ache a lot. What should I do? So stretching before bed, performing a calf stretch before getting into bed at night may help prevent these leg cramps. You have to stay hydrated. Sometimes the mineral levels in your body might be less. So take some lemon water with some salt and you will be feeling better. Apply, I think instead of heat, it should be cold compresses also, that also helps. Massaging the area helps a lot. Again, exercise and avoid inactivity. I would like here to ask Dr. Shefali, do you have something in the exercise which helps in these leg aches? Yes, ma'am. I shared the slide also. Yeah. Can you just repeat it here? Leg cramps ke liye aap kya kar sakte hain? Ma'am ne bataya, jise calf stretch hai, hamstring stretch hai, और उसके बाद आप हल्का सा लेग मसाज भी ले सकते हैं उसके लिए. अदर देन दैट आप अपने पेल्विक फ्लोर मसल्स को स्ट्रॉन्ग कीजिए, क्योंकि आपका जो यूट्रस लेवल है वो डाउन पेल्विक फ्लोर को बिल्कुल दबा रहा है. मोस्टली उसी की वजह से आपको लेग क्रैम्प्स देखने को मिलते हैं मैम. अगर बहुत देर तक खड़े रहता है इंसान उस टाइम से, उससे भी बहुत ज्यादा लेग एक होती है. इसलिए थोड़ी देर अगर आप बैठे या लेटे उससे भी आपका लेग पेन कम हो जाएगा. अवॉइड इनएक्टिविटी, लाइक कुछ लोग बिल्कुल ही कुछ काम ही नहीं करते ना, तो वो वॉक करते हैं, उनको उन्होंने प्रेगनेंसी को एक बीमारी बना के रख दिया होता है. सो प्रेगनेंसी इज नॉट अ डिजीज, इट्स जस्ट अ फिजियोलॉजी, डोंट मेक इट एज अ डिजीज. यू कैन गो फॉर अ वॉक अनलेस यू हैव बीन टोल्ड नॉट टू बाय योर डॉक्टर. सो नेक्स्ट वॉज, वॉट स्लीपिंग पोजिशन इज बेस्ट फॉर प्रेगनेंसी? दिस इज अ वेरी कॉमन क्वेश्चन आस्क्ड, एंड आई थिंक डॉक्टर शिफाली हैज टोल्ड इन हर लेक्चर वेरी वेल दैट how you should sleep. To me, number one is that when you sleep, you don't know when how you are sleeping. That is the. और कुछ dog, कुछ patients में तो इतना परेशान, इतने paranoid हो जाते हैं वो लोग. वो सोते नहीं है ये समझने के लिए कि उनको उसको उनको left side में बोला है मैडम, left side अच्छा है, right side अच्छा है.
कैसे सो जाए, वो इस ये इस असमंजस में कैसे सोना चाहिए उनको समझ में नहीं आता है. सो इन इनिशियल मंथ्स ऑफ प्रेगनेंसी इट डजंट मैटर इन विच पोजिशन यू आर स्लीपिंग. स्लीपिंग ऑन योर लेफ्ट साइड इज ऑफन रेफर टू एज आइडियल सिनेरियो एंड एस्पेशली इन द अदर हाफ ऑफ द लेटर हाफ ऑफ द प्रेगनेंसी बिकॉज ऑफ द वेट ऑफ द यूट्रस विच कैन यू नो प्रेस अपॉन द बिगर वेसल्स एंड कॉज प्रॉब्लम्स इन यू. सो बेटर इन द लेटर पार्ट. वैसे भगवान का भी देखिए वो भी नहीं सोने देता है आपको सीधा, आप बहुत अनकंफर्टेबल होते हो, इसलिए आप लेफ्ट साइड में सोएं तो उसे बच्चे को ज्यादा ब्लड सप्लाई मिलती है. What causes upper thigh pain during pregnancy? So when a ligament loosens beyond its normal range, the pelvic joint becomes unstable, like Dr. Shefali very well has told you. And this loosening of ligaments is caused by a hormone called as relaxin. And these are very important. Like Dr. Ragni told you that ligaments अपना जगह बनाने के लिए help करते हैं ताकि वो loosen हो जाए ताकि बच्चा नीचे आ जाए. पोस्चर के बारे में डॉक्टर शिफाली ने बहुत अच्छे से बताया है कि कैसे हम खड़ा रहना चाहिए और कैसे. एक बहुत इंपॉर्टेंट बात तो यहाँ पर है वो है जो लोग कंप्यूटर पे काम करते हैं और 24 घंटे वो कंप्यूटर पे ही होते हैं अक्सर यहाँ पे जैसे आईटी क्राउड है तो वो उनको प्रॉपरली कैसे बैठना चाहिए. बिल्कुल बैक स्ट्रेट करके आपके जो शोल्डर ब्लेड्स हैं वो थोड़ा सा पीछे की ओर ले जाइए आप और चेस्ट फॉरवर्ड कर लीजिए, ये स्ट्रेट बैक हो जाएगी. Keep your knees straight but not locked. मैंने अक्सर देखा है कि जितने भी लोग होते हैं वो locked knees करके एक दूसरे के knees के ऊपर रख के तब बैठते हैं तो इससे भी आपका जो है blood supply hamper हो सकता है और आपको pain हो जाएगी. So avoid standing in the same position for a long time has already been told. Whenever you are doing a work on the computer, please make it sure that after every 2 hours you get up and take a walk for about 10-15 minutes. Come back again. It will and this walk should not be like a you know a leisurely walk. Serious walk for about 10 minutes and then come back again. Now, is laying on your stomach bad during pregnancy? Can you explain it, Dr. Shefali? Yes, ma'am. Yeah. उल्टा लेटना सबसे पहले आपके बॉडी को बेबी को कंप्रेस कर लेगा. आप उल्टा लेट ही नहीं पाएंगे क्योंकि आपका बॉडी से पहले सबसे पहले आपका पेट ही टच हो जाएगा. इनिशियल फर्स्ट ट्राइमेस्टर में तो शायद कोई फर्क नहीं पड़ती है लेकिन हाँ इन द लेटर पार्ट उसके बाद अगर आपको साइड लेने में भी प्रॉब्लम है तो आप इससे बेटर है आप सीधा लेटिए. सीधा लेटने के बाद दोनों नीज के नीचे आप एक पिल्लो रख लीजिए जिससे आपके पीछे बैक मसल और लोअर बैक मसल रिलैक्स हो जाएंगी और आराम से आप उस पोजीशन में लेट सकते हैं. अगर आपको साइड में लेटने में प्रॉब्लम है और उल्टा लेटने से आपको सबसे ज्यादा क्या होगा आपकी बेबी की जो ऑक्सीजन सप्लाई है क्योंकि बेली कंप्रेस हो गई है तो वो हैम्पर हो जाएगी और बेबी को ऑक्सीजन मिलेगी नहीं. कुछ डिजीजेस में जैसे अभी रिसेंटली कोविड में हमने कोविड पेशेंट्स को अलाउ किया था स्लीप प्रोन पोजीशन में लेकिन वहां हम उनको स्पेशल डोनट शेप्ड पिलोज देते हैं जो उनको हेल्प करता है प्रोन पोजीशन में ब्रीदिंग करने के लिए. कुछ चीजें जो नेचर ने खुद भी बनाई है वो नहीं आपको करने देगा ये क्योंकि एडवांस प्रेगनेंसी में आप उल्टा लेट ही नहीं सकते हो. सो कैन बेंडिंग ओवर द कैन हर्ट द बेबी दैट शी हैज नाउ टोल्ड यू दैट बेंडिंग हैवी लिफ्टिंग स्टैंडिंग फॉर लॉन्ग पीरियड्स ऑफ टाइम और बेंडिंग अ लॉट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कुड इंक्रीज योर चांसेस ऑफ मिसकैरेज प्रीटर्म बर्थ और इंजरी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. कहते हैं ना कि टू मच ऑफ एवरीथिंग इज बैड. आई मीन ध्यान से हर चीज जो है वो ध्यान से करनी चाहिए. So when you should stop working when pregnant? This is very, very usual question asked. So working, most women can physically handle their usual workload up to until 30 to 34 weeks of pregnancy around. And it all depends upon what sort of working you are doing. You know, if you are sedentary working, you can continue up to 36 weeks also. Now you are working from home. So I say that end tak, jab tak aap labor mein nahi jaate, tab tak aapko koi problem aur nahi hai. To aap apna kaam karte jao. उसके बाद छुट्टी लेना क्योंकि ज्यादा किसी को कभी भी कंपैरिजन में मत लीजिएगा. वो अगर आप कंपेयर करोगे तो आप हमेशा दुखी रहोगे क्योंकि आपको लगेगा उसको ये हो गया मुझे नहीं हुआ, दूसरे को लगेगा इसको ये हो गया मुझे नहीं हुआ, इसको मूवमेंट्स आ गई मेरी मूवमेंट्स नहीं आई अभी. ये भी एक स्ट्रेस फैक्टर बन जाता है. सो लर्न अबाउट टू एक्सपेक्ट ड्यूरिंग लेबर जैसे ये क्लासेस होते हैं ये आपको इसीलिए दिए जाते हैं ताकि आपको पहले से ही पता हो आपकी प्रेगनेंसी में क्या होने वाला है एंड यू बिकम मेंटली प्रिपेयर्ड फॉर द प्रेगनेंसी. रिड्यूस योर स्ट्रेस लेवल्स. अब किसी को ब्लड प्रेशर हो जाता है, किसी को शुगर हो जाती है, किसी को कोलेस्ट्रेसिस ऑफ प्रेगनेंसी हो जाता है, किसी को कभी प्रीटर्म पेन शुरू हो जाती है,
पानी छूट जाता है, तो हर किसी को अलग अलग तरीके से प्रेगनेंसी अलग चलती है, किसी को ये प्रेडिक्शन पता नहीं होता है. बट यू शुड ऑलवेज कीप इट इन माइंड दैट 90% to 90% प्रेगनेंसीज गो नॉर्मल, बट कभी कभी 10 to 20% चांसेस है कि कभी प्रेगनेंसी हाई हो सकती है. हाउ शुड अ हस्बैंड ट्रीट हिज प्रेग्नेंट वाइफ? डॉक्टर मुनिया, यू वुड लाइक टू कमेंट ऑन दैट? सॉरी मैम, आपकी वॉइस क्रैक. हाउ शुड अ हस्बैंड ट्रीट हिज प्रेग्नेंट वाइफ? उनके इमोशंस पूछने चाहिए वाइफ को, एवरी टाइम पूछना चाहिए तुम्हें क्या चाहिए, क्या फील कर रही हो. वाइफ से सुनना चाहिए सिर्फ, ये नहीं कि नहीं आप डूज एंड डोंट्स करो. कभी कभी मैं अनमैरिड थी और मेरी फ्रेंड से मैं सुनी थी कि उसके हस्बैंड बोल रहे थे कि तुम ही एक पूरी दुनिया में लेडी नहीं हो जो पहले बार बच्चे पैदा कर रही हो, तुम्हें ही तकलीफ हो. ये तो बहुत सुनाया जाता है, सारी दुनिया को बच्चे हुए हैं और हमारे नहीं हुए. तुम ही नहीं हो, हमारी नेगेटिव थॉट शुड नॉट बी गिवन. यस, हमारी मम्मी को हुए, मम्मी ने तो झेल लिया, तुमसे नहीं झेला जा रहा है, तो ये वर्ड्स ना निकले. क्योंकि उस समय जैसे आपने बोला कि हर एक की प्रेगनेंसी अलग अलग होती है, हो सकता है उन्हें तकलीफ ना हो और आपकी वाइफ को हो रही है, तो उस पेन को समझे, वाइफ को बोलने दे, वाइफ को इमोशनली बुलवा के वो सारी चीजें वेंट आउट कराए और उन्हें सुने. हाँ, मैं तुमको ये बोलती हूँ कि दोनों की लड़ाई झगड़े जो भी है वो भी बाद 9 महीने के बाद तुम्हारा बच्चा सुन रहा है. तो हर जो गर्भ संस्कार हम मानते हैं वो सही भी है, आपकी जो स्थिति है वो बच्चे में जरूर जाती है. सो बी गुड फ्रेंड्स, एनकरेज ईच अदर, टेक वॉक्स टुगेदर, हेल्प हर इन डेली कोर्स ऑफ लाइफ. यू कैन कुक, यू कैन वॉश द यूटेंसिल्स, डू द लॉन्ड्री, एस्पेशली इन द कोविड टाइम्स. व्हेन शुड आई स्टार्ट टॉकिंग टू माय अनबॉर्न बेबी? दैट्स अराउंड 12 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी. वैसे स्टार्ट से ही स्टार्ट करना चाहिए अपने बच्चे के साथ बात करना. आपको पता नहीं आया रिसर्च, शायद ये भी आएगा क्या, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बच्चे हैं वो भी आपकी बात सुनें. और हमेशा बच्चे से बात कीजिए, वैसी पर्सनैलिटी आपको चाहिए वैसा ही बच्चा आपको मिलेगा. और लाउड नॉइजेस जो होती हैं वो ठीक नहीं होती हैं, जो बहुत ज्यादा, मेनी पीपल वंडर वेदर इट इज सेफ टू अटेंड अ लाउड कंसर्ट और वर्क इन अ नॉइजी जॉब व्हेन प्रेग्नेंट. While occasionally heard, hearing loud is unlikely to be harmful, but research has found that prolonged exposure to loud noises may contribute to impaired hearing in the baby, according to some studies. Thank you so much for the patient hearing, and give us feedback for this series. We will be trying our best to, you know, improvise. Over to you, Dr. Deepika. So thank you very much, Dr. Ragini and Dr. Chandan, for getting us these series month after month. And as has been already discussed by Dr. Ragini, these series will continue third Thursday of every month till December this year. So I hope that you will all join us. The joining link will remain the same. With the same link that you have joined today, you can join in again next month also. And thank you. I think we should thank the delegates who have joined. Our Nari Division of Jackson Pal wants to present to you Cramp-Off tablets, which are magnesium bisglycinate tablets for relief from nocturnal and pregnancy-induced leg cramps. Sugar-free Lycored sachet in orange flavor, containing L-arginine, lycopene, and DHA, which prevents pregnancy complications, to be started from second trimester. And NariCal tablets of calcium citrate malate, vitamin D3, and folic acid. And to manage stress and anxiety, Exempal presents equilibrium tablets, which are day-to-day anxiolytic with a legacy of 5 decades. My teammates, Dr. Vipin Tyagi, Mr. Amit Saxena, join me, Dr. Deepika, and thank all the respected faculty and delegates who are present here today with us. We hope to see you again. Please do join us for the recurring series which is going on, Nurturing Birth. The exact topic will be shared with you every month, just a day before the webinar, a week before the webinar. So do block your dates and join us using the same link. Thank you.